and gentlemen, on behalf of the Indian Institute of Advanced Study, I welcome all of you to this evening, which is the fifth Tagore Memorial Lecture evening. And we will start with a ceremonial lighting of the lamp. Can I first invite our speaker as well as moderator and the dignitaries on stage in the following order. May I please invite Geshe, Dorji, Dambul to please come to the stage. May I invite our speaker, Professor Ramesh Chandra Shah, to please come. May I invite the chairman of IIAS, Professor Kapil, Kapoor. Invite our vice chairman, Professor Chaman Lal Guptaji, to come to the stage. We are very privileged today to have Dr. Kapila Vatsyayanji in our midst. I'm personally very grateful to you, ma'am, that you came and graced us with your presence and you've come to bless us. Thank you. We invite you to please light the lamp and help us to start our proceedings. I hope there's a candle or a box of matches somewhere. May I please request Professor Kapoor to light a wick? Generally, I tell our daughters to do this. Could I now request Geshe, Dorji, Damdulji to please light a wick? Manoj ji, aap please Professor Shah ko bhi escort kijiye udhar. And may I now request Professor Shah, our speaker, to light a wick. This is completely unprepared, but if Kapila ji would like to say a few words, I invite you, ma'am, to say just a few words of blessings and benediction for us. Just 2 minutes or 1 minute, whatever you feel like. Please, Ravi ji, please escort her. So the Tagore Memorial Lecture is an event we've been having for 5 or 6 years. This is the fifth Tagore Memorial Lecture. And what is different about this lecture is that it is going to be in Hindi. So mujhe atyant garv aur anand ho raha hai ke pehli baar ye vyakhyan Hindi mein ho raha hai. Aur hamare beech, I'm going to say a few words about Professor Ramesh Chandra Shah, who is a very distinguished Hindi as well as English writer. He's the winner of the Sahitya Academy Award. And he writes both in English and Hindi, but he's a novelist, poet, and essayist, as well as a critic. He's done pioneering work on Yeats. For his PhD, he taught in Bhopal. He was the head of Department of English at the Hamidia College. And his PhD is on Yeats and Eliot Perspectives on India. But after his retirement, he headed the Nirala Srijan Peet at Bharat Bhavan, Bhopal. And he was also, I think he's a deep student of Agnes as well, and of the whole modernist movement in Hindi. He's having students. Yes. And he also had a wonderful conversation with Kathleen Rain. And one of his lesser known books is his translation of Bhartrihari from Sanskrit to English. It's one of the best translations that I have read. So we are indeed extremely honored and grateful, sir, that you could come here to give your talk. And the subject is also fascinating. It's called Pavan Ka Punarvas.
which you might say can be translated as the rehabilitation of the sacred. Of course, the question is, if the sacred has to be rehabilitated, where did it disappear in the first place? And I think we can say a few words about that in a moment. But I'm also very honored and happy that we can welcome into our midst Geshe Dorji Dambul, who is the head of Tibet House. I knew him in his previous avatar as the translator of His Holiness the Dalai Lama. And he's a very distinguished scholar of Nalanda Buddhism. He's teaching single-handedly an extraordinary four-year course. So if anybody wants to study Nalanda Buddhism, please go to Tibet House and enroll. And sir, we are very happy that you're in our midst. Thank you so much. Thank you for gracing us with your presence. What we want to do as the first order of day today is to actually launch 6 books which have been published by IIAS. It'll only take a minute, but I'm glad that some of our authors are here. I see Partho here, and I'm sure some other friends are here. And I'm going to announce the names of the books. I request that the copies be given to the dignitaries on stage, and then we will take a picture. We don't have time to talk at length about each book, but I invite you all to please not just read the book, but buy it. So let me announce the books in Gandhi's Ark. Shashi Joshi ji, can you please stand up and be recognized? Shashi ji. I didn't know that there was that connection. I'm just making the connection now. Thank you. So Shashi Joshi ji is the author of Gandhi's Ark. And where's the book? Aap book dete jaiye, log, matlab, we can open the books. And the second book we have here is Postcolonial Indian Literature. It's edited by Professor Satish Akanji. Is he here? Please stand up. He was a professor at the University of Uttarakhand in Pori. Is it in Pori, sir? Yes, and in fact, I met him in IIAS for the first time in a conference on interrogating post-colonialism way back in the 1990s. And then the third book we have is actually on Bhasha's Ramayana plays by Mahesh Champaklalji, but he's not here. He's actually, I think he's in Kolkata, but the book is here. We will show you these books. We also have a wonderful book called Dancing in the Sky of Consciousness by Alessandra Wenta, who is a Polish scholar, who is also a fellow at IIAS. Then we have a book called Modernity and Changing Social Fabric of Punjab and Haryana, and it's by Yogesh Snehi ji and Lallan S. Bagel. Are they here? Yogesh Snehi ji, is he here? We have another wonderful book, Urban Spaces in Modern India, by the two, Professor Narayani Gupta, one of our leading scholars in this area, and Dr. Partho Datta. Can you please stand up and be recognized? And I think, yes, I've called out all the 6 books, so can we open them and take a photo? Can the authors please come up for a moment and be photographed also? May I please request the authors to come up? Please come. Come, Parthuji, come. Professor Narayani Gupta. Let them come. Are there books being launched? No, only editors, please. Come. Come flank us and join us. Come.
Not much to say, Daniel, but we'll get a nice balance. On that side. Everybody hold up a book if you can. That would be wonderful. Yeah, this is Professor Narayan Gupta. Yeah. Take a minute. Come, Ramiji. Yes. You're holding a book. Hold a book. Pass, pass, Arjay. Yes. Okay. Thank you so much. Thank you for coming and gracing us with your presence. And I'm hoping that your books do extremely well. We are trying to generate more interest in IIAS books. I only want to say that IIAS is actually one of the leading publishers of academic books in India. We've published more than 500 books, many of them by our own fellows, some by associates and other visitors, visiting professors. As it happens, I also have a book published by IIAS. Is ma'am going to say a few words? Okay. Anyhow, thank you so much, ma'am. We friends, we now come to the main part of our evening, which is the Tagore Memorial Lecture. I've already introduced the topic and speaker briefly. And before I invite Professor Shah to speak, I also want to thank all of you for coming, taking the time to come this evening. There are many distinguished members of the audience. I salute all of them. There are senior scholars. Some of my students have come, I notice, former students, that is. And so I'm very grateful to all of you for coming this evening. Thank you so much. I'd like to say a few words about please, that. Please. No. Should I come here? Or no, you can say it from no, there. No, I think I'll like this. Just okay. One moment. I'll not take more than a minute. No, take your time. I must take say thanks to Shah Sahib. First of all, tomorrow is his birthday, so let's greet him. Sir, after. And he is going to be now 81. Tomorrow. So that's something, I mean, I'm sure Makaranji did it deliberately to bring him here so that we can congratulate him and seek his blessings so that the more he is there, the more he will help us. And the second thing that I want to say is, I was just telling him that it's like Kapilaji baithi hain, और ये हैं तो ये जो हमारे से बुजुर्ग हैं ये उम्र में भी बड़े हैं ज्ञान में भी बड़े हैं और धर्म में भी बड़े हैं हमसे तो इनका आशीर्वाद जो होता है वो हम लोगों को चलाता रहता है एंड इट्स अ ब्लेसिंग फॉर द कंट्री दैट वी हैव सच नोबल सोल्स इन आवर प्रेजेंस एंड द थर्ड थिंग दैट आई वांट टू से इज के इन हिंदी भारत का जो हिंदी साहित्य में जो एक बात चली थी दूसरी धारा धाराएं तो दूसरी धारा कौन सी धारा होती है एक तो मूल धारा है तो जो मूल धारा है वो सनातन प्रज्ञा की जो धारा है जिसमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हजारी प्रसाद जी अज्ञेय जी और महाप्राण निराला जी और निर्मल वर्मा जी ये जो प्रज्ञा सनातन प्रज्ञा की जो धारा है ये उसके इस वक्त हैं ये उसमें है ये इस वक्त हमारे सामने हैं और उस धारा को अक्षुण्ण रखना उसको अविरल रखना उसको जीवंत रखना ये इनका योगदान रहा है मैंने इनको कई बार सुना है बहुत कुछ सीखा है इनसे और आज भी सीखूंगा आपका आशीर्वाद चाहिए शाह साहब धन्यवाद आपका यहाँ आने के लिए थैंक यू सर दैट वाज वेरी ब्यूटीफुल सिंस वी आर स्पीकिंग ऑफ बर्थडेज इट इज Of course, the birthday of Jawaharlal Nehru ji today, so we should acknowledge that. It was also the birthday of Maulana Azad a couple of days ago. I think it was 11th.
And we got a notice from the MHRD to celebrate it as the National Education Day. But it was a Saturday. And so I thought today we'll acknowledge all these great leaders of India. And Professor Shah's birthday is tomorrow. But I must also say that, sir, main aapki tawajjuh chahunga, Professor Kapoor's birthday is coming up. So let's give him a big hand. Just 3 or 4 days from now, you figure it out. So he'll be 79. So this is a wonderful occasion for all of us to remember the past great souls and the souls of great people present today in our midst. And with these words, may I now request Professor Shah to give us his address. So if you want to sit and talk, it's fine. Jaise aapki marzi. Haan ji, bilkul. Shraddhe. Geshe Dorji, Dambul Saha, Hamare Mitra, Professor Chaman Lal Gupta, Professor Kapil Kapoor, Professor Makarand Pranjape, or Yaha Upastit Mere Saman Shil, Ye Shabd Mene Tulsidas Se Uthaya Hai Side Side, Te Shrota Vakta Samashila. ये उनकी पंक्ति है जो गरुड़ और काकभुशुंडी संवाद के प्रसंग में उन्होंने कही है ना लेकिन हम में न तो कोई गरुड़ है न काकभुशुंडी है हम तो कलिमल ग्रसित विमूढ़ हैं जो कि स्वयं तुलसीदास के शब्दों में लेकिन एक संवाद की आवश्यकता अनिवार्यता तो हम सबको चापे रहती है तो उसी आवश्यकता के तहत उसी के लिए हम हैं मैं भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान शिमला का अत्यंत आभारी हूं कि उन्होंने मुझे इस अत्यंत महत्वपूर्ण व्याख्यानमाला के लिए आमंत्रित किया और इस बहाने आप सभी के प्रबुद्ध जनों को अपने समानशील बौद्धिकों को संबोधित करने का उनका अभिनंदन करने का ऐसा सुंदर अवसर मुझे प्रदान किया मित्रों मैंने जो व्याख्यान तैयार किया उसकी शुरुआत ही मैंने दो तीन अत्यंत विचारोत्तेजक वक्तव्यों से उद्धरणों से की है पहला उद्धरण आनंद कुमार स्वामी का है वे कह रहे हैं हमारी बनावट ही कुछ ऐसी है कि हम अपनी अंतर्मुखता में तो आद्य रूपात्मक हैं वी आर आर्किटाइपल इनवर्डली एंड फिनोमिनल आउटवर्डली मैन इज नॉट कॉल्ड अपॉन टू डिनाई एनी पार्ट ऑफ हिज नेचर बट टू ब्रिंग हायर एंड लोअर एसेंस एंड नेचर इनटू हार्मनी इसीलिए चूँकि मनुष्य कि ये दोहरी प्रकृति है उसका दोहरा संस्कार है दोहरा स्वभाव है तो उसे अपने प्रकृति के किसी भी पक्ष को नकारना नहीं है बल्कि दोनों को साथ लेके चलना है उच्चतर और निम्नतर लौकिक और पारमार्थिक दोनों स्तरों को साथ साथ उसे साधना है किसी तरह से उनके बीच सामंजस्य बनाए रहना है दूसरा उदाहरण अत्यंत विदुषी एक्टिविस्ट भी थी एक्टिविस्ट कहना तो बहुत छोटा पड़ता है उनके लिए महान विदुषी थी अद्भुत चिंतक थी मौलिक सिमोन वेल सुनिए क्या कह रही हैं वो रोम नास्तिकता और भौतिकवाद की ही खुराक पर पला पुसा एक विशालकाय जंतु है रोम नास्तिकता और भौतिकवाद की ही खुराक पर पला पुसा विशालकाय जंतु है जो अपने अलावा और किसी को नहीं पूजता दूसरी ओर इज़राइल है मजहबी जंतु उतना ही विशालकाय न तो पहला न यह दूसरा जंतु ही हमें प्रिय है जंतु तो जंतु ही है चाहे जितना विशालकाय हो विशालकाय जंतु सदैव और लाजिमी तौर पर हमें बितकाने वाला ही होता है तीसरा उद्धरण हमारे लिंग पुराण से है इसमें आत्मा की इतनी कॉमन सेंसिकल और इतनी सहज परिभाषा दी गई है तो इसलिए मैंने इसे चुना है क्योंकि
महाकवि विलियम बटलर येट्स ने कहा है, इंडिया का रिलीजन जो है वो इज द रिलीजन ऑफ द सेल्फ। ये मैंने पहली बार ये मुहावरा सुना और मुझे इतना जमा, रिलीजन ऑफ द सेल्फ, क्योंकि सच्ची बात है, हम सब जानते हैं, लेकिन इस तरह से इतने सीधे साफ शब्दों में उसने, तो ये रिलीजन ऑफ द सेल्फ क्या है, सेल्फ क्या है, आत्मा किसे कहते हैं, इसकी एक बहुत सटीक परिभाषा लिंग पुराण में मैंने पाई। यच्चाप्नोति यदादत्ते यच्चाति विषयानिह यस्यास्ति संततो भावः तस्मात् आत्मा इति कीर्त्यते। यह पुरुष जो कि सुषुप्ति में ब्रह्म भाव को प्राप्त हो जाता है, स्वप्नावस्था में बगैर इंद्रियों के और जागृत अवस्था में इंद्रियों से विषयों को भोगता हुआ निरंतर कंटिन्यूअस वर्तमान रहता है, इसीलिए आत्मा कहलाता है। ये आत्मा की परिभाषा उन्होंने दी है। मित्रों, अद्वैत वेदांत की भारतीय परंपरा में ज्ञान अपने सर्वोच्च अर्थ में आत्मज्ञान होता है। एक ऐसा स्वतः स्फूर्त तत्काल अनुभव होने वाला यथार्थ जिसमें कि ज्ञाता और ज्ञात वस्तु दोनों के बीच का द्वैत सर्वथा विलीन हो जाता है। किंतु ज्ञान की पाश्चात्य अवधारणा में, ये मैं अति सरलीकरण नहीं करना चाहता पश्चिम और पूर्व का, मोटे तौर पर ही समझिए इसको, इस ज्ञान की जो दूसरी अवधारणा है उसमें कुछ ऐसी प्रवृत्ति जड़ पकड़े हुए है कि जो कि अन्य को, दूसरे को, ममेतर को एक वस्तु में बदले बिना और उस पर कब्जा किए बिना रह ही नहीं सकता। तो ज्ञान इस तरह क्या बन जाता है, आत्मज्ञान नहीं, उसका उल्टा, यानी चराचर विश्व के अवधारणात्मक वशीकरण का अभियान, कॉन्सेप्चुअल कंट्रोल ऑफ द होल यूनिवर्स। ये ज्ञान की एकमात्र अभीप्सा महत्वाकांक्षा हो जाती है, सबसे बड़ी, जिसके अंतर्गत इस चराचर जगत की जो विभूतियां हैं उनमें कुछ भी सार तत्व बचे रहने की गुंजाइश ही मानो खत्म हो जाती है। सारी चराचर सृष्टि ही एक रहस्य रिक्त सूने सपाट निरे उपभोग की सामग्री में तब्दील हो जाती है। इसी तरह आस्था या धर्म विश्वास की भी उनकी जो अवधारणा है उसमें भी कुछ ऐसा है जो कि अपनी हस्ती के लिए एक इनफिडेल या काफिर को अनिवार्य पाता है, जो कि उसकी आस्था यानी धर्म विश्वास के सर्किल से बाहर है, और जो इसीलिए न केवल अनरिडीमेबल मुक्ति की पात्रता से वंचित है वो, बल्कि निरवधि नरकवास के लिए भी जन्मना अभिशप्त है, निहायत गैर विधर्मी और पराया। ऐसी हालत में हमारे मन में एक प्रश्न उठता है कि आज के इस पूरी तरह पश्चिमीकृत विश्व में, महान कवि फ्रांस के मल्लार में जो थे, नहीं वो दूसरे, क्या नाम उनका, वालेरी, पॉल वालेरी, पॉल वालेरी ने कहा है कि ये पूरा एक छोटा सा हिस्सा, समूची पृथ्वी का नक्शा देखो तो एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है यूरोप उसका, और वो यूरोपियनाइजेशन ऑफ द अर्थ, ये हमारे वक्त की सबसे दारुण हकीकत है, ये पॉल वालेरी कहता है, जिसका कुछ लेना देना नहीं है कोई मजहबों के अंतर से या झगड़ों से, कुछ नहीं, लेकिन ये कॉमन सेंसिकल जो उसने विचार व्यक्त किया है कि यूरोपियनाइजेशन ऑफ द अर्थ, ये 19th century में ही उसने कह दिया था। तो अब सवाल यह है कि इस पश्चिमी के पूरे तरह से ट्रांसफॉर्म्ड जो वर्ल्ड है हमारा, जिसमें से यानी डिसेक्रलाइज्ड जिसे कह सकते हैं, डिसेक्रलाइज्ड यूनिवर्स जो है, क्या इसमें अभी भी कोई संभावना है जो कि इस सृष्टि की जो विभूतिवत्ता है, सत्वमयता है, उसको यथावत ग्रहण कर सके, उसी तरह से रेस्पॉन्ड कर सके उसके प्रति, बिना उसका ऑब्जेक्टिफिकेशन किए, वस्तुकरण किए, या महज उसको एक उपभोग्य
लक्ष्य की तरह से रिड्यूस किए। हम में से कईयों के मन में यह सवाल भी उठ सकता है कि क्या संस्कृत भाषा में कोई ऐसा शब्द है जो कि सेक्रेड वर्सेस प्रोफेन जैसे परस्पर विरुद्ध और ध्रुवीकृत अर्थों की अवधारणा के बराबर, उन्हीं के समतुल्य, उन्हीं से उपजा हुआ, उन्हीं को पुष्ट करने वाला पर्याय हो। है क्या कोई? कई मर्मज्ञों ने रेखांकित किया इस खूबी को। संस्कृत ने आरंभ से ही उस प्रवृत्ति, अन्य भारतीय भाषाओं में जो प्रवृत्ति बद्धमूल है और बढ़ती गई, जिसे हम रिप्रेजेंटेशनल और ऑब्जेक्टिफाइंग टेंडेंसी कह सकते हैं, उसका रेजिस्टेंस, उसका प्रतिरोध अपनी बनावट में, संस्कृत ने अपनी बनावट में ही उस रेजिस्टेंस को विकसित किया है। वस्तुकरण और निर्वस्तुकरण, ऑब्जेक्टिफिकेशन डी ऑब्जेक्टिफिकेशन को साइमल्टेनियसली साध सकने की क्षमता इस भाषा में बद्धमूल है। कैसे भी भाषा में बद्धमूल, अगर वो मानसिकता में ही अगर न बनी होती तो आप अनुभव कर सकते हैं अपने सामान्य धार्मिक जीवन में भी। मूर्ति की स्थापना कितने समारोह से, कितने उत्सवी भाव से होती है, उतने ही उत्सवी भाव के साथ मूर्ति को सिराने का भी। तो मूर्ति की स्थापना करना और मूर्ति को सिराना, दोनों कोई एक दूसरे से सर्वथा अलग थलग और विच्छिन्न क्रियाएं नहीं हैं, बल्कि परस्पर संलग्न, परस्पर पुष्ट धारणाएं हैं। सहज और उत्सव, मूर्ति को सिराना भी उत्सव है, तो यही विचार पर भी लागू होता है ये प्रवृत्ति। बरसों पूर्व मैंने एक बड़ी महाविदुषी बेटी हेमन की किताब मैंने पढ़ी थी, नाम उसका मैं, हाँ तुम्हें याद है क्या है, एस्पेक्ट्स ऑफ फैसेट्स ऑफ इंडियन थॉट उसका नाम था। बहुत बहुत ही अच्छी, बहुत उस उन थोड़ी सी किताबों ने जिसे जिसने मुझे ऐसा समाधान दिया, इसी विशिष्टता को उन्होंने लक्षित किया है। उन्होंने कहा है, मैं उनका कोट कर रहा हूँ, कि तर्क के प्रति यह भारतीय दृष्टिकोण जो है, जो कि प्राचीन और अर्वाचीन पश्चिम के दृष्टिकोण से इस कदर भिन्न है, उसी की यह परिणति है कि भारतीय चिंतन में तार्किकता और रहस्यात्मकता, लॉजिक और मिस्टिसिज्म का अद्भुत मेल मिलता है, दोनों साथ जा सकते हैं। ये कोई महज इत्तफाक नहीं है, संयोग नहीं है, कि विरुद्धों का सामंजस्य, जिसे हमारे आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं, और जो दरअसल कॉलरिज का प्रिंसिपल था, रिकॉन्सिलिएशन ऑफ अपोजिट्स, उसको कविता की एक प्रमुख शक्ति के रूप में, विशेषता के रूप में कॉलरिज बताते हैं। रिकॉन्सी कविता में ये सामर्थ्य होती है कि बहुत दूर की चीज़ों को वो जोड़ सकता है, इसी में उसकी शक्ति है, इसी में उसकी मानवीय उपयोगिता है, महत्व है। और ये विरुद्धों का सामंजस्य ही इस विश्व ब्रह्मांड की नींव है, उसका फाउंडेशनल ट्रूथ है। ये भी विशुद्ध रूप से ये इस देश की, इस सभ्यता की खोज और प्रतीति है। अब आप देखते हैं, आप तुलनात्मक धर्म के परिप्रेक्ष्य में देखिए इसको, कि मनुष्य की अपूर्णता का क्या इलाज है, पूर्णता की जो उसकी इच्छा है, अभीप्सा है, उसका क्या जवाब हो सकता है। इसको क्रिश्चियनिटी हो, वो भविष्य के किसी बिंदु पर खोजती है, सुदूर भविष्य में होगा जो होगा, उसी से प्रभावित, उसी में पनपा हुआ बाद के विचारधाराएं भी, मार्क्सवाद भी, जैसे एक रिमोट, एक फ्यूचर का कोई पॉइंट होगा, वहाँ सब कुछ ठीक हो जाएगा अपने आप। अपने आप तो खैर नहीं होगा, लेकिन जिन साधनों से भी हुआ, साधन और साध्य का तो विचार ही वहाँ
अनुपस्थित है, अच्छा साध्य है हमारा, तो कोई भी साधन वैध है, उचित है, खैर जो भी है। तो लेकिन मनुष्य की एक अवस्था वो भी तो थी ना, जब प्रादुर्भाव से पहले या स्वर्ग से खदेड़े जाने के पहले क्या था वो आदम और ईव की वो अच्युतावस्था। अच्युत, देखिए आप भगवान के नाम को भी बहुत श्रेष्ठ नाम है अच्युत, क्या मतलब है? अनफॉलन स्टेट ऑफ मैन, नर है नारायण है, ऐसी घनिष्ठ संबंध नर और नारायण का शायद ही कहीं मिले जैसा यहाँ मिलता है। और हम अपना आदर्श वो उस अच्युतावस्था को ही मानते हैं, हम किसी सुदूर भविष्य में सुदूर के किसी बिंदु पर पूर्णता का सपना देखने दिखाने वाले लोग नहीं हैं। अब जैसा कि कुमार स्वामी के कथन को जो मैंने अभी उद्धृत किया उससे झलकता है, हमारा भारतीय भावबोध लौकिक और लोकातिक्रामी, वर्ल्डली एंड ट्रांसवर्ल्डली, ऐहिक और पारमार्थिक, सेक्रेट और प्रोफेन दोनों आयामों में समान रूप से क्रियाशील है। निस्संदेह इनमें जो पारमार्थिक या लोकोत्तर आयाम है वह लौकिक आयाम की तुलना में निश्चित ही उच्चतर है, श्रेष्ठतर है। लेकिन आप ध्यान दीजिए कि यहाँ ये नहीं है कि ये एक चीज़ है और वो दूसरी चीज़ है, बिल्कुल दोनों जुड़े हुए हैं आपस में, दोनों निम्नतर और उच्चतर, पारमार्थिक और लौकिक, अटूट रूप से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। मैंने उसका उद्धार, उसकी कृतार्थता हमेशा पॉसिबल है, किसी भी बिंदु पर पॉसिबल है। आदमी घोर ध्यान में डूबेगा, समाधि के स्तर का स्पर्श करेगा तो ऐसी विचार के स्तर पर नहीं, साक्षात जीते जागते अनुभव के स्तर पर वो उस स्थिति को प्राप्त कर सकता है जो कि चरम स्थिति है, जिससे ऊंचा आदमी उठ नहीं सकता। तो वो अभी अभी ये कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, वो है स्थिति, ब्रह्मांड में ऐसी स्थिति है, सत्य यही है। सत्य कोई, सत्य का रियलाइजेशन किसी रिमोट फ्यूचर के ऐसे के उस पर नहीं है, आज और अभी। इसीलिए हमारे निसर्गदत्त महाराज जो किसी भी ऋषि से तुलनीय हैं, किसी भी, ये बड़ी भारी खोट है हमारे बुद्धिजीवियों की, बड़ी भारी खोट है कि भारत का मतलब प्राचीन भारत, वह वेद पुराण की ओर ये नहीं देखते, तुम्हारे बीच में अभी इसी 20वीं सदी में निसर्गदत्त जैसे, विशुद्धानंद परमहंस जैसे, श्रमण महर्षि, कितने कृष्णमूर्ति, क्या कम है? एक से किस किस वैदिक ऋषि से कम है ये? कोई मुझे समझा दे तो मैं गुलाम हो जाऊँ उसका। किस अर्थ में कम है ये साक्षात्कार सत्य का? तो कोई ये जो है प्राचीन और ये जो समय का बंटवारा ऐसा है, ये भयानक चीज एक हमने सीखी है। तो आत्म साक्षात्कार की पात्रता जो है वो मनुष्य में बद्धमूल है, उससे आपको कोई वंचित नहीं कर सकता, कोई वंचित नहीं कर सकते। इस पुरुषार्थ और आत्म साक्षात्कार के लिए उसके पास तीन मार्ग हैं, एक तो ज्ञान मार्ग, एक कर्म मार्ग और तीसरा भक्ति मार्ग। आप देखिए आदमी एक थ्री डायमेंशनल एनिमल है, इंटेलेक्चुअल, इमोशनल और फिजिकल सेंसेशनल, है ना, ये तीन आयाम हैं उसके, थ्री डायमेंशनल है। अब आज जोर जो है सब इंटेलेक्ट पर है, तो एक लॉफ्ट साइडेड डेवलपमेंट मनुष्य का हुआ है और इसने ऐसी तैसी उसकी कर दी है, बहुत ही मुसीबत हो गई है उसकी, एक तरफ झुका हुआ। तो और दूसरी बात आप ये देखिए, हाइडेगर ने एक बड़ा सुंदर विवेक किया है कैलकुलेटिव थिंकिंग और मेडिटेटिव थिंकिंग के बीच में, बहुत ज़बरदस्त बहुत सुंदर ये शब्द दिए हैं, कैलकुलेटिव थिंकिंग मेडिटेटिव थिंकिंग। तो हमारे यहाँ तो मेडिटेटिव थिंकिंग ही विशेष है, वो हमें परिभाषित करती है हमारी थिंकिंग को, और कैलकुलेटिव भी है, ऐसी बात नहीं है, बहुत डाउन टू अर्थ जो रियलिटीज़ हैं उनके भी मनन चिंतन में, उनके भी सल्यूशन के प्रति हमारे लोग कोई
वो नहीं थे लेकिन इसका रहस्य क्या है पातंजल योग का अनुवाद किया था पुरोहित स्वामी ने जो कि विलियम बटलर येट्स के बड़े करीब थे बहुत दोस्त थे उनको बड़ी छंती थी दोनों की तीन चार महीने एक टापू में रहे एक साथ दोनों तो उसकी भूमिका लिखी है येट्स ने तो उसमें येट्स ने लिखा है द एक्सपीरियंस एक्सेसिबल टू ऑल हु एडॉप्ट अ ट्रेडिशनल टेक्निक एंड हैबिट ऑफ लाइफ दैट हैज़ बिकम द सेंट्रल एक्सपीरियंस ऑफ इंडियन सिविलाइजेशन दैट wherein all thoughts and all emotions expect their satisfaction and rest. अर्थात योग वह साक्षात अनुभव है जो कि उन सब के लिए सुलभ है जो कि उसको अभ्यास की एक पारंपरिक प्रणाली को सचमुच अपना सके यह योग ये येट्स कह रहा है यह योग भारतीय सभ्यता का वह केंद्रीय अनुभव है जिसमें कि मनुष्य के सारे विचार सारे भाव संवेग अपनी पूरी पूरी संतुष्टि और विश्रांति उपलब्ध कर सकते हैं दोनों योग की अर्थात पावनता जिसे हमने कहा है अपने व्याख्यान के आरंभ में ही शीर्षक में ही टांका है उस पावनता के प्रत्यक्ष बोध की ये जो समझ है हम में से अनेक लोग यहाँ जो जानते हैं ध्यान योग क्या होता है वो कोई किंवदंती तो है नहीं कोई कल्पना तो है नहीं कोई खाली कविता उपन्यास तो है नहीं वो तो साक्षात आपकी नर्व्स पर आपके स्नायुओं पर कभी भी सिद्ध किया जा सकने वाला अनुभव है उस पर देखिए येट्स ने कितनी सही बात कही है आपका अपना अनुभव इसको प्रमाणित करेगा अब जहाँ तक हमारी आज की हालत का सवाल है वो तथाकथित सेक्युलराइजेशन और डिसेक्रलाइजेशन अर्थात पावनता और दिव्यता के बोध के संपूर्ण विलोप की अवस्थिति है अनेकानेक इतिहासकार दार्शनिक और सामाजिक धार्मिक विचारक भी यूरोप के श्रेष्ठतम इस बारे में ज़्यादातर लोगों का यही मानना है कि मनुष्य के इतिहास में ऐसी घटना कभी नहीं हुई ऐसा कंप्लीट डिसेक्रलाइजेशन अभूतपूर्व घटना है ये निराली घटना कई विचारकों का यह भी मानना है कि इस घटना का जो स्रोत है उद्गम है और उसका जो एक्सपेंशन है वो जूडियो क्रिश्चियन परंपराओं में यानी उनकी जो एक्सियोमेटिक जो असम्पशंस हैं उनके उनमें ही निहित है बात को इस तरह आप न भी रखना चाहें तो भी इतना तो आपकी कॉमन सेंस कहती ही है कि अपनी जड़ में ये जो पावनता के लोप की समस्या है ये मनुष्य नाम के जीव का सोचना और उसका होना सोचने को होने से एकदम अलग कर देने का परिणाम है ये एक तरह से पाश्चात्य सभ्यता का इतिहास जो है उसके दिग्विजय का रथ जो है इसी पर खड़ा है किंतु स्वयं भारत जैसे देश की सभ्यता भी हमसे बड़ा अव्वल दर्जे का नकलची शायद ही कोई दुनिया में हो इसमें हमारा कोई जोड़ ही नहीं है बहुत जल्दी प्रभावित होते हैं हम आप देख लीजिए ऐसी हालत में जहाँ कि इस 20वीं सदी में भी जिनका मैंने नाम लिया महात्मा मंगतराम कई लोगों ने नाम तक नहीं सुना होगा फिर भी बौद्धिक कहते हैं अपने आप को निसर्गदत्त जो किसी मानी में कम नहीं है प्राचीनतम ऋषियों योगियों से किसी मानी में कम नहीं है इसीलिए वो पोलैंड का कौन था जिसने सब ट्रांसलेशन किया वो तो बेचारे मराठी के सिवा कोई भाषा जानते ही नहीं थे मॉरिस फ्रीडमैन और उन्होंने कहा है पॉल ब्रंटन मेड रमण महर्षि फेमस एंड फ्रीडमैन मॉरिस
made me popular. मैं मॉरिस फ्रीडमन की इजाद हूँ. अब देखिए ये कैसी टिप्पणी है खुद आपके अपने बौद्धिकों पर भी. वो कुछ नहीं कह रहे हैं, वो क्या व्यंग करेंगे कि वहाँ कहाँ पहुँचे हुए आदमी को व्यंग करने की भी कहाँ सोचे कहाँ. लेकिन ये हम महसूस करते हैं इससे बड़ा व्यंग क्या होगा कि पॉल ब्रंटन वॉज द डिस्कवरी ऑफ रमण महर्षि वॉज द डिस्कवरी ऑफ पॉल ब्रंटन एंड आई एम द डिस्कवरी ऑफ मॉरिस फ्रीडमन. तो फिर हम क्या कर रहे हैं भैया. और ये सच बात है, एक से एक 50 नाम आ रहे हैं मेरे दिमाग में. हमारे जितने भी बड़े हुए महात्मा गांधी श्री अरविंद सबके प्रति सबसे अच्छा लिखा है विदेशियों ने ही लिखा है, हमारे बुद्धिजीवियों ने नहीं लिखा है. क्यों, क्या कारण, कुछ बात है ना. पश्चिमी सभ्यता में ऐसी प्राणवंतता है, कोई ऐसी बात है कि आपके भी सर्वोत्कृष्ट को वही पहचानते हैं, वही परिभाषित करते हैं, वही दुनिया के सामने लाते हैं. वहाँ गहरे जाकर विचार करना होगा हमें इस बात पर, ऐसा क्या क्यों है. हमारे सबसे तेज तर्रार बुद्धिजीवी जो हैं उनकी हरकतें देखिए आप, रोज प्रकट हो रहा है कि कहाँ जा रहा है देश. सिर्फ परंपरागत शब्दावली का कवच पहन करके हम अपने को सुरक्षित नहीं समझ सकते. आज की इस अभूतपूर्व धर्म ग्लानी जो है उसके बीचों बीच उस हमको एक संवाद करना होगा. हमें स्वयं श्री अरविंद और जय कृष्णमूर्ति जैसे बहुत अलग हैं एक दूसरे से, बहुत अलग हैं जय कृष्णमूर्ति और श्री अरविंद बहुत अलग हैं. लेकिन कहाँ जुड़े हैं ये आप तभी पता कर सकते हैं, तभी महसूस कर सकते हैं जब आप घुसें उनके भीतर. तो उनका पुनर्मूल्यांकन करिए आप, मूल्यांकन करिए, पुनर्मूल्यांकन करिए. ये है ही नहीं हमारे यहाँ, तो कर क्या रहे हैं फिर. हमारे बुद्धि का क्या मतलब क्या है, हमारी इतनी सारी बौद्धिकता का, अगर हम अपने ही लोगों का मूल्यांकन नहीं कर सकते, पुनर्मूल्यांकन नहीं कर सकते. और ये लोग अपने वहाँ भी नहीं, पश्चिम की भी तो एक गुही आध्यात्मिक परंपरा है बड़ी ज़बरदस्त, माइस्टर एकर्ट है ना, कैसे कैसे लोग वहाँ हुए हैं. लेकिन स्वयं वहाँ की जो अपनी जो धार्मिक परंपरा, उनके उन्होंने क्या सलूक किया जरा देखिए उनके साथ. वो कुछ भी अलग होते हैं, मिस्टिकल उसमें जाते हैं तो एक तरह से कुफ्र हो जाता है उनके लिए, बड़ी बड़ा भारी खतरा हो जाता है. क्योंकि क्रिश्चियनिटी से एक संगठन भी तो है, एक इंस्टीट्यूशन है, एक एस्टेब्लिशमेंट है. उस एस्टेब्लिशमेंट कोई डामाडोल महसूस करने लगता हो ऐसे उसके सामने. और आल्डवस हक्सले ने, मुझे तो बड़ी प्रसन्नता हुई मुझे, उसने थियोलॉजिकल इम्पीरियलिज्म कहा है. इसको सीधे सीधे थियोलॉजिकल इम्पीरियलिज्म, ये है धर्म. तो इसको हमें समझना पड़ेगा बराबरी के स्तर पर. आमूल चूल और आर पार की सीधी भिड़ंत के जरिए तभी हम अपने प्रति भी न्याय कर सकते हैं और अपनी परंपरा के प्रति भी न्याय कर सकते हैं. खाली एक आरती उतार देने से कुछ नहीं होगा, ढोंग बनावट दुनिया भर के सतही उसको ये लग रहा कि अरे बाप रे क्या धर्म का प्राकट्य हो रहा है भारत में, ये सब कुछ नहीं होता, सब हास्यास्पद हो जाता है अगर जड़ की बातों को आप नहीं जाते तो. तो लक्षण जो है वो तो सारे विपरीत नज़र आ रहे हैं. संपूर्ण मोहभंग, संपूर्ण नकारवाद, निहिलिज्म और सेक्युलरिज्म के नाम पर सारी धरती का निर्दैवीकरण, डिसेक्रलाइजेशन, वही दृश्य हमारी आंखों के आगे उजागर है. हिंदी साहित्य में आधुनिक भावबोध के सबसे बड़े कवि अज्ञेय के शब्दों में एक कविता किस कोट कर रहा हूँ मैं, उनकी लाइन है, देवता अब भी जलहरी को घेरे बैठे हैं पर जलहरी का पानी सूख गया है. देवता भी धीरे धीरे सूख रहे हैं, उनका भी पानी मर चुका है. यह आपका कवि कह रहा है, सबसे
मॉडर्निस्ट पोएट्री का अग्रदूत। तो निर्दैवी ग्रहण से ग्रस्त और पावनता के बोध से वंचित विरहित इस आधुनिक सभ्यता के मरुस्थल में दिव्य और पावन के अवतरण की संभावना कहाँ दिखती है? कैसे हम किस सेल्फ कॉम्प्लेसेंस में हम ये दावा कर सकते हैं? हाइडेगर के मेरा मैं अपना बड़ा सौभाग्य समझता हूँ कि ऐसे लोगों से मेरी भेंट भी, उनका स्नेह मुझे मिला। एक प्रोफेसर जीएल मेहता थे, हाइडेगर के डायरेक्ट डिसाइपल थे। हन्ना एरेंड की किताब में आता है, हन्ना एरेंड ने पूछा वो कौन है जो विनोबा के साथ भी रहे, एक दार्शनिक है ना बड़े प्रसिद्ध, नाम भूल रहा हूँ आजकल मेरी स्मृति बहुत गड़बड़ हो गई है। तो उनसे बोला तुम्हें मालूम है हाइडेगर पर सबसे ऑथेंटिक, सबसे अथॉरिटेटिव किताब किसने लिखी है? वो थोड़ी देर चौंक गए, उन्हें पता था क्योंकि मेहता साहब उनके शिष्य थे और ये जो है जिनकी मैं बात कर रहा हूँ ये उनके शिष्य थे, नाम ही भूल जाता हूँ क्या करूँ, जो फ्रांस के बड़े भारी दार्शनिक है ना, जिनका बहुत बहुत नाम, सबसे ज़्यादा प्रभाव तो उन्हीं का है, अभी याद आ जाएगा। तो वो वहाँ थे उस वक्त, तो उन्होंने उनको भी एकदम से नहीं सूझा, पता था उनको, उन्होंने कहा हाँ, फिर उन्होंने कहा क्या जेल में था और कौन? तो अन्ना एरेंड भी मानती है इस बात को कि सबसे बड़ा अथॉरिटी हाइडेगर पर जेल मेहता। किसने सुना है? जेल मेहता चले गए, मैंने किसी अखबार में एक लाइन की न्यूज़ नहीं देखी, सारी जिंदगी यहीं रहे वो जबलपुर में, कानों पर जू नहीं रखती। आपके सबसे बड़े लोग, सबसे मेधावी, सबसे जीनियस आते हैं चले जाते हैं, आप उनकी बिल्कुल खबर नहीं रखते, ये आपकी बौद्धिकता की परिस्थिति है। और आन गांव का सिद्ध हो जाता है। तो उन्हीं जे एल मेहता के शब्द मैं कोट कर रहा हूँ, ये जो जिसे मैं पावनता का बोध कह रहा हूँ, उसके विलोप की समस्या कह रहा हूँ, मेहता साहब क्या कह रहे हैं उनसे सुनिए आप, हाइडेगर के सबसे बड़े अथॉरिटी के मुख से सुनिए। कह रहे हैं मेहता साहब, हम उस विरासत से पूरी तरह बेदखल कर दिए गए हैं जहाँ कि हम देवताओं की उपस्थिति को महसूस करते हैं। हम ऐसी दुनिया में पटक दिए गए हैं जिसमें पावन और प्रभासिक्त जैसा कुछ भी शेष नहीं बचा है। स्वयं आध्यात्मिकता का भी क्या अर्थ रह जाता है ऐसे परिवेश में, ऐसे युग में, जबकि सेकुलर धारणा अवधारणाएँ जो कि खुद ही यूनानी ईसाई इतिहास की प्रोडक्ट हैं, आज दुनिया में सब जगह बेखटके अपनी संपूर्ण निरपेक्षता, स्वयं पर्याप्तता का दावा कर रहे हैं। उस दावे को कोई चैलेंज भी नहीं कर रहा है। अब आप सोचिए, क्या ये चिंताएं हमारे अपने भारतीय जीवन संदर्भ में कुछ अप्रासंगिक नहीं लग उठती? अब कोई भी बात सच्ची आपको कहनी है, लोगों का ध्यान मोड़ना है, तो ज़्यादा ज़ोर से कहना पड़ेगा ना उसको। कभी कभी ओवर स्टेटमेंट भी ज़रूरी हो जाता है, जैसे अंडर स्टेटमेंट एक गुण है, ओवर स्टेटमेंट एक अवगुण है, लेकिन कभी कभी जब तक आप जोर से नहीं बोलते तब तक कुछ सुनता ही नहीं, ये बात है। तो अब हमारे मन में आएगा कि भाई ऐसे क्या बात है, हम अपने बचपन के परिवेश को याद करते हैं जहाँ दिन की शुरुआत ही घर में बने हुए देवता थान की घंटी से होती थी, देवताओं को जगा रही है माँ, है ना, उन देवताओं को जो कि बिल्कुल एकदम लोकल देवता, हमारे वहाँ एक लोकल देवता वहीं की, उससे बाहर अल्मोड़े से बाहर नहीं सुनाई देगा उनका नाम, यानी उत्तराखंड से या कूर्माचल से बाहर नहीं सुनाई देगा, लेकिन वो भी उसी देवता थान में प्रतिष्ठित हैं, उनके बगल में विष्णु भी प्रतिष्ठित है, वहीं गौरा हैं, वहीं महेश शंकर हैं। तो देवताओं की ऐसी डेमोक्रेसी, ऐसा प्रजातंत्र, ऐसा भरपूर प्रजातंत्र देवताओं का कहाँ और देखने को मिलता है मैं नहीं जानता। तो हम तो ऐसे परिवेश की पैदाइश है, तो हम ऐसा क्यों कह रहे हैं जो मेहता साहब कह रहे हैं, ये आएगा हमारे दिमाग में, लेकिन सवाल ये, वो तो हमारा बचपन का परिवेश हुआ ना, आप कहाँ हैं जिस परिवेश में आप हैं,
जिस यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, आपके जो साथी हैं, आपके जो बौद्धिकों के बीच में उनके कन्वर्सेशनल सेशन का धरातल क्या है? क्या है वहाँ? वो देवता कहीं है? वो देवत्व कहीं है? सवाल ये है। अब हम तो देखते थे कि साहब बर्तनों की तरह देवताओं को भी माजा जाता था, चमाचम बिल्कुल। और हर त्यौहार, कोई साल का ऐसा महीना नहीं, कोई दिन नहीं जब कोई ना कोई पावन पर्व न हो, कोई ना कोई सेलिब्रेट करने वाली चीज़ न हो। ये निश्चय ही हमारा बचपन का परिवेश। और हम कहेंगे भाई अभी तो वो है ही, हमारे भाई बहन अब भी वो सारे त्यौहार मनाते तो हैं, वो सब है तो सही, क्या मुसीबत है? क्यों तुम ये न भेड़िया आ गया चिल्ला रहे हो है? लेकिन जो वस्तु स्थिति है वो वही है, क्योंकि यत यत आचरति श्रेष्ठ तत्तदेवे तरो जनः स यत प्रमाणम कुरुते लोकस तदनुवर्तते। आपकी गीता कह रही है ये। समाज के श्रेष्ठ जन यानी इंटेलेक्चुअल्स जिस रास्ते पर चलते हैं उसी रास्ते की नकल बाकी लोग करेंगे ही। तो अब आपके आप ये कैसे बच सकते हैं कि नहीं साहब हमारे तो, हम तो अब भी वहाँ जाते हैं अपने घर जाते हैं तो पूजा हुजा देख, कुछ नहीं होता उससे। आप क्या कर रहे हैं? आप जिस समाज में जिस परिवेश में हैं, जो तेज तर्रार बुद्धिजीवी सारी सत्ता के कब्जों जगहों पर कब्जा किए बैठे हैं, चला रहे हैं देश को, वो क्या कर रहे हैं? वो क्या उससे चल रहे हैं? उनके आइडियल्स क्या है? सब सेकेंड हैंड है, सब बोरोड है। तो फिर अब इस सेंटिमेंटल उसमें शरण लेने से क्या होगा कि नहीं साहब अभी जी अभी हम दिवाली मनाते हैं, अब भी हमारे अंदर वो, हम जाते हैं अल्मोड़ा तो वही भाव हमारे मन में जग जाता है। जग जाता है ठीक है, लेकिन टिकता कहाँ है वो? अभी कुछ वर्ष पूर्व की ही घटना है, हम लोग गए थे, हमारे तमाम दोस्त और निर्मल वर्मा भी थे और बड़े बड़े दयाकृष्ण दार्शनिक भी थे, हमारा पूरा ग्रुप गया था। क्या नाम था उनका? आठवले जी स्वाध्याय आंदोलन। अरे हमारी आंखें खुल गई, बिल्कुल चमत्कृत हो गए। वो मछुआरों की बस्ती में ले गए, वो हमको एक एक से हमने बातें की, सब शराब हराब सब छोड़ दिए लोगों ने, मछुआरों में उनके जीवन में कायाकल्प घटित हो गया। किससे? और आठवले जी कह रहे हैं ये जो आयरन एज है, ये लौह युग है, ये कलयुग है, इससे ज़्यादा बढ़िया समय हो ही नहीं सकता है भक्ति को जीने का। बोले अरे मुझे पूछता कौन आठवले को, इस कलयुग में ही मेरी पूछ हो रही है, जब सचमुच जब पानी खोपड़ी तक आ गया है, सिर तक आ गया और लोग अब समझ में आ रहा क्या हो रहा है ये, तब मेरी बात सुनी जा रही है, मेरी ज़रूरत ही क्यों होती? तो मैं तो याज्ञवल्क से भी ज़्यादा फॉर्चुनेट हूँ। दीज वेर एग्जैक्टली हिज वर्ड्स, आई स्टिल रिमेम्बर इट वेरी डिस्टिंक्टली, उनकी आवाज़ गूंज रही मेरे कानों में आठवले कर जी। लेकिन कहाँ है वो आंदोलन आज, पता करिए ज़रा क्यों ऐसा होता है? बड़ी से बड़ी पहल करने वाले आदमी को लोग भूल जाते हैं। हमारी दो जाति व्याधियाँ, एक तो भूलना और दूसरा नकल करना, इसने सत्यानाश हमारा कर दिया है। तो वो बड़ा भारी अनुभव था साहब, लेकिन वहाँ तो जब हम रहे तो बिल्कुल ऐसा लगा था कि पांव जमीन पर हैं ही नहीं भाई, डेढ़ इंच ऊपर ही चल रहे हैं हम, हवा ऐसा ज़बरदस्त ऐसा असर। लेकिन यहाँ आए फिर उसी रूटीन में सिंक हो गए, फिर उसी सेल्फ पिटी में, उसी डिप्रेशन में गर्क हो गए। क्यों हुआ ऐसा? ऐसा क्यों हुआ? तो अब रास्ता क्या है? अब जे एल मेहता जैसे विद्वानों से पूछेंगे तो वो कहते हैं कि हर्मेन्यूटिकल एंडिवर, भाष्य कर्म, अपने क्लासिक्स को, अपने बेस्ट लिटरेचर को फिर से रिडिस्कवर करो, फिर से रीइंटरप्रेट करो उसको, ये मार्ग है छुटकारे का। हो सकता है इसे आप एकमात्र मार्ग नहीं माने, वो भी नहीं मानते थे, लेकिन इसमें तो कोई संदेह नहीं कि उन मार्गों में से एक मार्ग ये भी है। हमारे इस दरिद्रीकृत पावनता बोध की थाती को फिर से पाने के लिए
एक दूसरा मार्ग भी है कि आप अपने श्रेष्ठतम कवि जो है समाज की अंतरात्मा है, कवि की वहाँ तक पहुँच होती है, उस सत्य तक जिसकी साधारण मनीषा के लोगों की, मियर इंटेलेक्चुअल्स की नहीं हो सकती है, चाहे जितने तेज तर्रार हो। तो दूसरा मार्ग यह है कि आप अपने कवियों की साखी पर ध्यान दें। कहाँ ध्यान दें, हमारे बेस्ट कवियों के भी दूसरे संस्करण निकल, किताब के दूसरे संस्करण निकलने के लाले पड़े रहते हैं, यहाँ तो कोई नहीं पढ़ता कविता। तो अब सवाल ये है, हमारे परंपरा में भी यही कहा गया कि दो मार्ग हैं, एक हमारे भारतीय परंपरा में दोनों को बराबर महत्व दिया गया है। ऋषि परंपरा में वाक परंपरा है, वो यानी वाक भी उतनी ही ज़रूरी चीज़ है, उतनी ही अनिवार्य है जितने कि ध्यान, मौन ध्यान भी सत्य तक पहुंचाने का उतना ही बड़ा मार्ग है। और वाक शक्ति, आखिर वाक शक्ति मनुष्य को दी गई है तो क्यों दी गई, वाक साधना से ही वही पहुँच सकता है आदमी, उस पर भी भारत का पूरा विश्वास पूरा हो रहा है। आप देखिए, आपके सारे रोल मॉडल्स जितने भी हैं सब कवियों के क्रिएट किए हुए हैं कि नहीं, चाहे द्रौपदी हो, चाहे सीता हो, युधिष्ठिर हो, अच्छे बुरे जितने भी रोल हो सकते हैं किसने क्रिएट किए हैं, सब कवियों के क्रिएट किए हुए हैं। तो वो क्यों नहीं है, अब आज साहित्य के साथ वो संबंध क्यों नहीं है, ये बड़ा भारी सवाल है जो कि आपको पूछना चाहिए। तो एक द्वंद्वात्मक संबंध होने चाहिए। तो महान कविता से मिल सकने वाला ज्ञान भी हमारे पावनता बोध को जगा सकता है, उकसा सकता है। आप देखिए, मैंने तो पढ़े हैं, आपने मुझसे ज़्यादा पढ़े होंगे, लैटिन का महाकाव्य, ग्रीक का महाकाव्य, स्वयं ओल्ड इंग्लिश का महाकाव्य, क्या नाम है उसका, हाँ ब्योवुल्फ, सब फ्रांस के, जर्मनी के, सभी हमने पढ़े। भैया ऐसी शुरुआत मैंने किसी महाकाव्य की नहीं देखी जैसे रामचरितमानस की है, इन्वोकेशन जिसे कहते हैं, इन्वोकेशन सुनिए आप ज़रा, कह रहे आकर 484 जाति जीव जल थल नभवासी सियाराम मय सब जग जानी करहूँ प्रणाम जोगी जन। जितने भी जोड़े हैं, चाहे वो कैचुए का जोड़ा हो, गधे का जोड़ा हो, चाहे मनुष्य का जोड़ा है, वो सब मेरे लिए मेरे इष्ट देव, मेरे आराध्य राम और सीता के ही रूप हैं। उन सबको मैं प्रणाम करता हूँ कि मेरा जो ये प्रयत्न है रामचरित लिखने का ये सफल हो, ऐसा इन्वोकेशन, ऐसा आवाहन संगीता के, ऐसा उदात्त संबंध मनुष्य और ईश्वर का, नर और नारायण के संबंध की जो रियलिटी है, वास्तविकता है, उसका ऐसा परंपरागत और फिर भी सर्वथा नया लगने वाला, रोमांचित कर देने वाला अनुभव, ये खाली ह्यूमैनिस्टिक नहीं है, ह्यूमैनिस्टिक दृष्टिकोण, ह्यूमैनिज्म इज नॉट इनफ। हम मानववादी नहीं हैं, हम चराचरवादी हैं। उसी मानववाद का मतलब है जो कि चराचरवाद के संदर्भ में, उसकी पृष्ठभूमि में खड़ा हो। तो दिव्य पावन के ऐसे गहरे संबंध को प्रत्यक्ष कर देने वाला स्वर कितना विरल, कितना दुर्लभ है, कहने की बात नहीं है। बड़े भारी आलोचक हैं, क्या नाम, जॉर्ज स्टाइनर, उनका कहना है कि हाइडेगर सिर्फ बड़ा फिलोसफर ही नहीं था बल्कि कविता का ऐसा पाठक, ऐसा ज़बरदस्त, हिल्डरलिन के बारे में उसने कहा ऐसा साहित्य के आलोचकों में भी नहीं मिलेगा, ऐसा गहरे गोता खाने वाला कविता के मन में जो हेरल डेलिन ने। और देखिए मेहता जी मुझे चले गए, वो चार किताबें वो मुझे देने वाले थे, खैर मेरे तो क्या समझ, मैं तो जर्मन जानता नहीं, लेकिन वो कह गया मैं दूंगा आपको चार किताबें, ये सिर्फ हेरल डेलिन पर लिखी है। तो उनका दार्शनिक, उनका इंटेलेक्चुअल भी अपने कवि को इतना महत्व देता है। आप अपने सबसे, खैर ज़्यादा वो नहीं, गाली नहीं देना चाहिए। तो वो क्या कहता है, वो कहता है कि हम सामान्य मानवों के बीच में और देवताओं के बीच में पुल बनाने वाला कौन है, कवि। कितनी सुंदर बात है, मानवीय मध्यवर्ती,
द ह्यूमन मिडिल है ना, ये जो है अब ये हमारी जो यज्ञ की परिकल्पना है वैदिक, उसके कितने करीब पड़ती है। देवता भूखों मर जाएंगे अगर आदमी उनको यज्ञ न करे, उनको उनका आवाहन न करे उन्हीं के लिए। तो मनुष्य भी तो इम्पोर्टेंट है, वो ऋत्विक भी कितना इम्पोर्टेंट है जो उनका आवाहन कर रहा है और ऐसी वाणी में कर रहा है, कविता की वाणी में, जिसको उसी को देवता सुन सकते हैं, उसी को रेस्पॉन्ड करेंगे वो। खाली वो दो कौड़ी के रेटोरिक को थोड़ी रेस्पॉन्ड करेंगे वो। तो ये जो चीज़ है, तो अब क्या है, अब आप री इंटरप्रिटेशन करने चलते हैं तो बड़ी बाधाएं हैं उसमें। एक तो वे थियोलॉजिकल और कल्चरल और एंथ्रोपोलॉजिकल प्रिजुडिसेस जो कि दो सेंचुरी से पाश्चात्य वेदोलॉजी जो है उनकी, है ना, इंडोलॉजी वेदोलॉजी उसमें के मूल में सक्रिय हैं। और दूसरे वे फिलोसॉफिकल प्रिजम्पशंस जिन्होंने उन मजहबी पूर्वाग्रहों से कम कहर नहीं ढाया है। तो उस अनर्थ के मूल में क्या है कि ये जो पाश्चात्य अवधारणाएं बिना सोचे समझे आप उनको वेद पर आरोपित कर रहे हैं, पुराण पर आरोपित कर रहे हैं, और हमारे जो हैं, मेरी तो समझ में नहीं आता कि हमारे संस्कृतज्ञ भी क्या कर रहे हैं। मोबाइल खोलो तो लगेगा आर्य साहब क्या ये बड़े बड़े काम कर रहे हैं, बहुत कर रहे हैं, लेकिन वस्तुस्थिति ऐसी नहीं है। एक आलोचक को जवाब नहीं दिया है इन्होंने, घटिया से घटिया आलोचनाएं जो की हैं इनको मुंह बंद करके मुंह तोड़ जवाब किसी ने दिया है आज तक? मुझे बताइए क्यों नहीं दिया, ये सवाल है। तो मेरे सम्मानशील मित्रों, अब मैं आपके साथ इस संवाद को एक ऐसी अलग दिशा में मोड़ने की प्रेरणा अनुभव कर रहा हूँ जो हो सकता है आपको आकस्मिक विषयांतर जैसा लगेगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि नहीं, ये ऐसा विषयांतर है जो कि इस तरह की क्वेश्चनिंग में, इस तरह की प्रश्नाकुलता में अनिवार्य है। अपनी जड़ में ये पावनता के विलोप की समस्या क्या है? हमको ऐसा लगता है कि मनुष्य के सोचने की जो क्रिया है, उसके होने की जो रियलिटी है, इन दोनों को विच्छिन्न करके यहाँ से ये समस्या पैदा हुई है। डेकार्त का प्रसिद्ध सूत्र है, आई थिंक देयर फोर आई एम। लेकिन भारत की प्रसंस्कृति भी, जिसको कि स्वयं हमारे बहुत बड़े आधुनिक कवि येट्स ने रिलीजन ऑफ द सेल्फ निरूपित किया है, वो भी आज के इस विश्वव्यापी संक्रामक से अछूती नहीं रह सकती। लेकिन अब जैसे अतिमानस का अवतरण का विचार जिन्होंने दिया, अब मैं विक्षेप हो जाएगा, मैं अपने अनुभव की बात करूंगा तो वो एक बहुत बेकार की बात लगेगी, लेकिन ऐसी किताबें हैं जैसे सिंथेसिस ऑफ योग है, उसको पढ़ने का अनुभव किसी किताब, महान से महान किताब को पढ़ने के अनुभव से भी बिल्कुल अलग होता है। और किताबें आपके दिमाग को खचबचा देंगी, ज़बरदस्त आंदोलन पैदा कर देंगी, बहुत प्रभावित कर देंगी आपको, लेकिन एक नया एलिमेंट इंट्रोड्यूस कर दे आपके जीवन में, आपके जीवन को ही बदल दे। ऐसा बहुत कम किताबों को, कोई ही किताब, ये श्री अरविंद की किताब ही सिंथेसिस ऑफ योग है। मैं तो घोर अरविंद विरोधी था, बहुत ही, मेरा कुछ जमते ही नहीं थे मुझे वो। सावित्री पढ़ना शुरू किया, हमारा टेस्ट जो बना हुआ है वो मिल्टन को पढ़ के और उस पर बना रहे, मैंने कहा यार ये क्या पोएट्री है, पढ़ा ही नहीं हमारा। लेकिन साहब संयोग की बात है, हालांकि संयोग भी अकारण घटित नहीं होते, उनके पीछे भी कोई लॉजिक होता है जिसको हम नहीं जानते हैं। एक मिल गए ऐसे साहब हमारे, हमको पन्ना में थे हम कस्बे में, उन्होंने कहा आप हमारे कहने से ये वो जाते थे रहते थे पांडिचेरी, उन्होंने ह्यूमन साइकिल ला के दिया, फिर वैदिक ऑन द वेदास ला के दिया। अरे मैंने कहा ये तो लिटरेरी जायंट भी है भैया, अब हम लिटरेचर के आदमी हैं तो लिटरेचर ही हमको, लिटरेचर के रास्ते ही आप हमको प्रभावित कर सकते हैं। तो हमने देखा, अरे ये तो बड़े कवि हैं, बड़े आलोचक, ग्रेट क्रिटिक हैं,
अरविंद, तब हमारा दिमाग जरा हो, फिर आखिर में ला के दिया सिंथेसिस ऑफ योग। अब वो सिंथेसिस ऑफ योग पढ़ के हमारी क्या हालत हुई, और क्या ये कुछ भी मैं कहूँगा तो बहुत ही बेकार आत्ममुग्ध, ताकि आरोप को आमंत्रित करना होगा, इसलिए मैं कहूँगा कि सिर्फ आप, शायद आपके साथ भी ऐसी घटना घटित हो जाए। फिर हमने सचमुच में सावित्री तक पहुँच गए, हम मिल गया प्रवेश हमें, और सावित्री के प्रवेश द्वार पर ही है एडवेंचर ऑफ कॉन्शियसनेस। इतना सुंदर शब्द, इस युग का बहुत बड़ा आदमी हो गया जीआई गुरजीएफ, महान अद्भुत गजब का आदमी गुरजीएफ, बिल्कुल वैसा ही। जबकि दोनों ने कोई, अरे कहीं एक शब्द नहीं मिलेगा कहीं श्री अरविंद के पूरे वाग में, उन्होंने गुरजीएफ से उनका कोई संबंध नहीं था, कोई संबंध नहीं, लेकिन देखिए दोनों बिल्कुल एक जैसी बातें, एक जैसे उन्होंने किया उन्होंने तो। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है, जैसे हमारे जयशंकर प्रसाद ने कहा है ना, ज्ञान दूर कुछ क्रिया भिन्न है, इच्छा क्यों पूरी हो मन की, एक दूसरे से न मिल सके, यह विडंबना है जीवन की। मनुष्य एक थ्री डायमेंशनल आदमी है, थ्री डायमेंशनल एनिमल है, लेकिन ज्ञान कुछ कहीं है, इच्छा कहीं है, और एक्शन कहीं है, इन तीनों के बीच में मेल तो होता ही नहीं है। इस ट्रेजेडी को जयशंकर प्रसाद ने अपनी कामायनी में बहुत अच्छी तरह से व्यक्त किया है, वही हालत है। अब आप पूछिए कि मैं तो सब कहते, लेकिन मैं कौन है, मैं कौन हूँ? जैसे ही आप ये सवाल पूछेंगे, कम से कम 25 मैं, 25 आई, 25 आईज विल स्प्रिंग फॉरवर्ड एंड क्लेम टू बी योर सेंट्रल आई, है कि नहीं ऐसा? आप अभी अभी देख लीजिए अपनी एक मन में आपके कितने तरह के मूड आते हैं, कितनी तरह के विचार आते हैं, एक 24 घंटे के अंदर कितनी मनस्थितियों से गुजरते हैं आप लिथड़ जाते हैं उसमें, जो मन जो मूड जैसा आया वही हो जाते हैं आप। यू आइडेंटिफाई योर सेल्फ विद एवरी पासिंग थॉट, विद एवरी मूड। Why do you allow yourself to be? You just can't help. This is your existence. तो अब क्या है, अपनी आदतों से, जड़ीभूत प्रक्रियाओं से आप ऐसे बुरी तरह से बंधे हुए हैं। जो हिस्ट्री के बारे में कहा है ना, किसी हिस्टोरियन का ही तो स्टेटमेंट है वो, द ओनली लेसन मैन लर्न फ्रॉम हिस्ट्री इज दैट मैन लर्न नथिंग फ्रॉम हिस्ट्री। वही हालत हमारी है, मैं कौन हूँ, ये सबसे ज़बरदस्त सवाल है। लेकिन हम पूछते हैं क्या ये सवाल कभी? जैसा मूड हुआ वैसे ही हो जाते हैं हम। तो एक मैं नहीं है, 25 मैं हैं। तो ये क्या है, हमारी चेतना पर जो असंख्य इम्प्रिंट्स पड़े हुए हैं वो सब हो जाते हैं, हम अलग नहीं हो सकते, हम डिटैच नहीं हो सकते कभी भी। तो अब आप कहेंगे कि साहब ये क्या है कि ये मनुष्य का अनवरत विकास तो देखिए कहाँ से कहाँ पहुँच गया, वो अद्भुत मैजिक खड़ा कर दिया, कौन जादूगर वो कर सकता है जो आज के साइंस ने, आज की टेक्निक ने कर दिया, और इसमें सबका भला हो रहा है साहब। एक बेचारा जो कभी सपना भी नहीं देख सकता था, वो उसके हाथ में भी मोबाइल है, एक सिर्फ आप ही नहीं मोबाइल खटखटा रहे, ये सब साइंस का ही तो कमाल है, और साइंस ने ये सब भी किया है। मनुष्य के ह्यूमन यूनिटी का भी सपना उसी ने देखा है, तो आप क्या वो हो सकता है? मेरे एक मित्र हैं, मेरे ख्याल से हिंदी में अगर किसी ने मौलिक चिंतन किया है, मौलिक दार्शनिक चिंतन किया तो उस आदमी ने किया है, उनका नाम भी नहीं सुनेंगे आप स्वयं दर्शन शास्त्रियों के बीच में, यशदेव शल्य, जिन्होंने हिंदी को दर्शन करना सिखाया, हिंदी में वो सामर्थ्य पैदा की कि वो घनघोर दार्शनिक मौलिक विचारों का स्थानापन सही करेक्ट बिल्कुल एप्रोप्रिएट शब्द क्रिएट किए उन्होंने। वो यशदेव शल्य का कहना है, बिल्कुल आप इस वाक्य को बिठा लीजिए अपने मन में, कि हम जगत भाव को प्राप्त चैतन्य हैं, पर यह भाव चेतना के लिए अनिवार्य नहीं है। वी आर कंडेम्ड टू आइडेंटिफाई आवर सेल्फ
with everything that happens in this world or to us or to others. But this is not essential. This is not an essential attribute of the self. The self is not required to identify itself with anything else. But somehow, it has become your incurable propensity. Yeah. अब 2400 घंटे हम इसी जगत भाव में निमग्न रहते हैं तो अपने एक केंद्रीय कोई एक मैं तो होगा ना हमारा थोड़ी देर के लिए कौंचता है वो फिर बिला जाता है हम फिर दूसरी चीज से अपने को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आत्मा क्या है आत्मा जो हो सकती है जो हो सकती है उससे बहुत नीचे के धरातलों से ही हम अपने को आइडेंटिफाई करते रहते हैं और उसी को अपना स्वरूप समझते हैं ये हमारी ट्रेजेडी है तभी तो गीता में कहा है कि मनुष्याणाम सहस्रेषु कश्चित् यतति सिद्धये यततामपि सिद्धानां कश्चिन् माम वेति तत्तः हजारों लोगों में से कोई बिरला एक ही ऐसा होता है जो कि मोक्ष नामक चीज मुक्ति नाम की चीज कंप्लीट फ्रीडम नाम की चीज को मूल्य समझता है और उसके लिए सब कुछ कर सकता है नहीं है ये बहुत लोगों के लिए मूल्य नहीं है और जो लोग कोशिश करते हैं उनमें से भी बिरला ही कोई सचमुच उस सिद्धि को आत्म साक्षात्कार को सिद्ध कर सकता है और ये कौन कह रहा है ये श्री कृष्ण कह रहे हैं किससे कह रहे हैं अर्जुन से और अर्जुन से वही ये भी भक्तों से मैं सखा चेती बोले ये विराट दर्शन भाई किसी ने आज तक किया नहीं है ना किसी को ये आँखें मिली लेकिन तुझे मैं करा रहा हूँ क्योंकि तू मेरा भक्त भी है और मेरा लंगोटिया यार भी है मेरा दोस्त भी है तो तेरे जैसा अब ये मैत्री भाव यानी जितने रिलेशन्स हो सकते हैं डिवाइन के साथ उन सब रिलेशन्स के माध्यम से भगवान से संबंध यानी परमात्म सत्ता के साथ संबंध स्थापित करने की मनुष्य ने कोशिश की है नवधा भक्ति का जैसे विचार है तो ये जो है इस सख्य संबंध पर आप ध्यान दीजिए ऐसे ही गुरुजीब भी कहता है हमारा जयशंकर प्रसाद क्या कहते हैं कि ये जो त्रिआयामी मनुष्य हैं उसके ये तीन जो डायमेंशन से आपस में मिलते ही नहीं हैं कभी शरीर एक तरफ को जाता है दिमाग दूसरी तरफ को जा सकता है दिल तीसरी तरफ को जाता है तीनों में कोई मेल तो कभी होता ही नहीं है तो ऐसे में हमारा व्यक्तित्व का क्या होगा वही होगा जो जयशंकर प्रसाद ने कहा है ज्ञान दूर कुछ क्रिया भिन्न है इच्छा फिर क्यों पूरी हो मन की एक दूसरे से न मिल सके यह विडम्बना है जीवन की लेकिन अगर ये विडम्बना है तो इसका कोई इलाज भी है कि नहीं कोई रोग होता है तो उसका इलाज भी तो ढूंढता है आदमी क्या हम मानव जीव केवल भोक्ता ही हैं अब थोड़ा बहुत साक्षी तो हम भी होते हैं नहीं तो हम कैसे पहचानते हैं लेकिन असल में ये साक्षी वाला जो फीलिंग है इसका एरिया बढ़ाना ये सबसे बड़ी ज़रूरत है यानी भोक्ता तो आप हैं ही 24 घंटा लेकिन साक्षी भी तो हैं तो ये साक्षी का एरिया आप बढ़ाते जाइए रोज़मर्रा की जो मैकेनिकल रिएक्शंस का भी जो विशेष साइकिल है उस विशेष साइकिल को आप तोड़िए ये आपके हाथ में है तब आपको पता चलेगा कि आत्मा क्या होती है मैं कौन हूँ मैं अलग हूँ इंडिपेंडेंट भी हो सकता हूँ ये पहली बार आपको बोध होगा तो ये जो शक्ति है आपकी ऊर्जा है इसका जो वेस्ट होता है रोज़ ये इस वेस्ट पर लगाम लगेगी और आप उन उच्चतर स्रोतों से जुड़ेंगे जो कि आपके सिर के ऊपर आपके मस्तक के ऊपर बहुत बराबर सेंटर्स कई सेंटर्स हैं और लगातार एक्टिव हैं वो लेकिन आपको महसूस नहीं करते आप वो ऊर्जा तरंगे ध्यान और क्या होता ऊर्जा तरंगे वहाँ आपका कनेक्शन हो जाने की बात है कनेक्शन होना ही मुश्किल है जहाँ एक बार कनेक्शन हो जाएगा तो फिर आप उसके बिना दुनिया का बड़े से बड़ा नशा बड़े से बड़ा व्यसन भी उसकी समता नहीं कर सकता जिसको एक बार वो मिल गया फिर वो उसका किसी और चीज़ में लग गया लेकिन ऐसा होता कहाँ है तो तीनों को ये ज्ञान क्रिया इच्छा इन तीनों को जोड़ने की ज़रूरत है
मित्रों अब तक शायद आप उकता चुके होंगे कि क्या बकवास हो रही है. आप मन ही मन सोच रहे होंगे, आपके मन की बात मुझे भी सुनाई दे रही है कि अरे हम काहे को उठाएं ये जहमत, क्यों अपनी बधी बधाई फर्स्ट क्लास रूटीन में ये डिस्टर्बेंस हम क्यों इनवाइट करें. आप कह रहे होंगे कौन कहता हम एक मैकेनिकल रूटीन के प्रिजनर हैं. आप कहेंगे और तो आप क्या है, आप भी तो वही रूटीन जी रहे हैं. और क्यों आप खामखा एक साक्षी भाव विकसित करो, लगातार आत्मनिरीक्षण करो, ये अलामत आप हम पर क्यों थोप रहे हैं. हमारे हर एक्शन का आप कह रहे कि एक्शन है ही नहीं, रिएक्शन है वो. इन्हें आप हमें रिएक्शनरी बता रहे हैं, आप होंगे रिएक्शनरी. हम तो पूरे होशो हवास में अपनी इस छोटी सी जिंदगी का जो नियामत मिली है उसका लुत्फ उठा रहे हैं, तो आपको क्या परेशानी है इसमें, आप भी उठाइए. अब आप हमसे कहें ठहरो, सब प्रतिक्रियाओं को ठप कर दो, तुरंत फोटो खींचो, अपना ही फोटो खींचो, जैसे ही गुस्से में आते हो, जैसे ही लालच में आते हो, पट से फोटो देखो, अपने को देखो. यही रास्ता है, यही एकमात्र रास्ता है अपने ही सेल्फ इम्प्रिजनिंग दुष्चक्र से छूटने का. क्यों करें हम ये, वैसे क्या कोई कम मुसीबतें हैं जीवन में जो एक आप बता रहे हैं अब ये करो. नहीं, हम कुछ नहीं करेंगे. और आप ये क्यों नहीं देखते कि आदमी ने डेवलपमेंट जो किया है, क्या चमत्कारिक क्या रिजल्ट्स मिल रहे हैं उसके, छोटे से छोटे आदमी तक वो रिजल्ट्स पहुंच रहे हैं, वो क्यों नहीं देखते आप? आपको बुरा ही बुरा दिखाई दे रहा है कि बुद्धि ने ऐसा कर दिया, लॉपसाइडेड डेवलपमेंट हो गया. हम क्यों उठाएं ये जहमत? अब भैया इस क्यों का उत्तर तो हम आपको नहीं दे सकते. वह तो उस रास्ते पर, यानी जगत साक्षिणी चेतना जिसे कहा है शंकराचार्य ने मनीषा पंचकम में, उस रास्ते पर खुद चल के ही आपको पता चलेगा. लेकिन मशीन की तरह एक रूटीन जीवन चल, वही रिएक्शंस, वही वो, क्या ये आपको अच्छा लगता है? क्या ये आपकी मानवीय गरिमा के अनुरूप है? ये सवाल क्या आपके भीतर कभी नहीं उठता? महाभारत में मैंने कभी एक सेंटेंस पढ़ा था, मैं बिल्कुल दहल गया. जीवन सहस्रमुख भय और शोक है, महाभारत में. जीवन वो चीज़ है, हजार चेहरे हैं उसके, हजार तरह के टेरर, हजार तरह के मुसीबतें, भय और शोक, ग्रीफ, अनएंडिंग ग्रीफ. लेकिन उसी महाभारत में एक दूसरी जगह मैंने ये भी पढ़ा कि जीवन अखंड सौभाग्य है, अलभ्य वरदान है. एक ही आपका क्लासिक दो बातें कह रहा है जो सर्वथा विरोधी, वही बात है ना, रिकॉन्सिलिएशन ऑफ द अपोजिट्स. ये दोनों बातें सच हैं, लेकिन वो सीमित सच है, पूर्ण सच इन दोनों के पार है कहीं, तो वो कैसे मिले? तो आप शंकराचार्य में क्या क्या कहते हैं, वो शश्वन्नश्वरमेव जगत विश्वमिखिलम निश्चित वाचा गुरु नित्यम ब्रह्म निरंतरम विमर्शता निर्व्याज शांतात्मना भूतम भावि च दुष्कृतम प्रदहता संविन्मय पावके प्रारब्धाय समर्पितम स्वभू नूनम मनीषा मम. अर्थात तुम्हारी जो चेतना है वो सबसे ज़बरदस्त आग है, अग्नि है. आपका पहला देवता जो है वो अग्नि है, और चेतना ही वो अग्नि है जिसमें तुम अपने पास्ट की आहुति देते हो, अपने फ्यूचर की भी आहुति देते हो, अपने हर एक्शन रिएक्शन की भी आहुति देते हो. तो सारे प्रलोभनों की असलियत को जानते समझते हुए नित्य ब्रह्म के विमर्श में लगे रहना यही एकमात्र इलाज है, और इसीलिए जीवन सिर्जा गया है. एक एडवेंचर, चेतना का एडवेंचर. क्या पड़ी थी परमात्मा को ये संसार बनाने की? ये जो एडवेंचर है, सारी विपरीत चीज़ें, सब भयंकर, इसका भी तो मज़ा है, इसका भी तो आनंद है, सारी विपरीत चीज़ों से लड़े मुक्ति की साधना करना. तो सवाल सिर्फ हमारे व्यक्तिगत या सामाजिक सेल्फ का नहीं है, सवाल हमारे होने के अर्थ का है. क्यों हैं हम, क्या हैं हम? असली चुनौती यही है कि आपके शरीर में, दिमाग में घर बनाकर जो डट गई हैं आदतें, उनकी गुलामी आप जानते ही नहीं हैं. हम जानते ही नहीं, आप क्यों कह रहा हूँ, हम जानते ही नहीं हैं हम कितने गुलाम हैं, कितनी गुलामी है, एक एक आदत के गुलाम हैं.
हम बड़ी आसानी से जो देवासुर संग्राम का कितना सुंदर कथा है, अमृत मंथन की कथा है, हम समझते हैं हम मज़े में आनंद ले लिया, लिटरेरी प्लेजर मिल गया है ना। लेकिन उनका आशय कितना गहरा है, कभी आप सोचिए, देवासुर संग्राम, अमृत मंथन, क्या उन कहानियों का मर्म क्या है, इस पर ध्यान दीजिए, कभी कुछ मत करिए, एक दिन सिर्फ इसी पर सोचिए। तो श्री अरविंद भी गुरुजीब की ही तरह, उसे द एडवेंचर ऑफ कॉन्शसनेस कहते हैं। और गुरुजीब की जो सबसे क्लोजेस्ट डिसाइपल थी मदाम सॉल्जमन, वो क्या कह रही हैं, मदाम कहती है, विदाउट रिलेशनशिप विद द हायर एनर्जी लाइफ हैज़ नो मीनिंग, हायर एनर्जी इज योर परमानेंट सेल्फ बट यू हैव नो कनेक्शन विद दैट, सारा मामला कर ओनली कनेक्ट, ऐसा ईएम फॉस्टर कहता था। लेकिन उससे ज़्यादा बड़े अर्थ में है, आपको अपने इस इंटेलेक्चुअल हेड के ऊपर जो शक्तियाँ हैं, वहाँ भी शक्तियाँ हैं, अभी इस मोमेंट में भी शक्ति लगाता, लेकिन उनसे आपका कनेक्शन नहीं है, फ्यूज ही उड़ा हुआ है। कनेक्ट करिए अपने को उसके साथ, तब पता चलेगा इतने बिखरे हुए क्यों हैं। तो मदाम क्या कहती है, कहती इट इज़ नेसेसरी टू मेंटेन अ कॉन्टेक्ट बिटवीन द माइंड एंड द बॉडी, दैट इज अ सेंसेशन दैट परमिट्स एन ओपनिंग फॉर द एनर्जी विच कम्स फ्रॉम द हेड व्हाइल वन इज इन रिलेशनशिप विद दैट एनर्जी देर इज फ्रीडम, अदरवाइज देर इज ऑलवेज सम फियर, इस डर से कोई मुक्ति है ही नहीं। आप ध्यान में बैठिए, तब उस भय से मुक्ति मिल सकती है। तो ये कथन हमें मदाम सॉल्जमैन कह रही है, ये कोई उसका हमारा कोई उसका वक्त वो नहीं है। लेकिन मेरे दिमाग में फिर मंगतराम की वो बात आती है, सिर से पांव तक सिहर गया, मुझे लगा ये मुझी को कह रहे हैं वो, कि जो लोग सिर्फ किताबें पढ़ पढ़ के अभय प्राप्त करना चाहते हैं, फियरलेस स्टेट को, वे कावर्ड हैं, वे कायर है, मुझे लगा सीधे सीधे मुझी को कह रहे हो, रियली बिल्कुल ऐसा इम्पैक्ट मेरे ऊपर पड़ा, दहल गया मैं उससे, सिर्फ किताबें पढ़ के, तो बड़ा भारी नशा है भाई, किताब पढ़ना भी कोई मामूली, हज़ारों में एक आदमी होता जो सचमुच बुक लवर होता उसमें से कोई प्राप्त करता, तो उतना भी हो गया, वो भी क्या कम है। लेकिन आप जहाँ तक स्पिरिचुअल लाइफ का सवाल है, उसमें ये इंटेलेक्चुअल सिद्धि का कोई ख़ास मतलब है नहीं, वो एक रास्ता है, एक पड़ाव वो भी है, लेकिन अंतिम पड़ाव बिल्कुल नहीं है। तो जिसे अर्जुन कहता है, नष्टो मोह स्मृति लब्धा तत्प्रसादात मया च्युतो, हे अर्च्युत तुम्हारी कृपा से मुझे ये अवस्था प्राप्त हो गई है, मेरा मोह नष्ट हो गया है, करिष्ये वचनम तम स्थितोस्मि गत संदेह, करिष्ये वचनम तम, मेरे सारे डाउट खत्म हो गए हैं और मैं वही करूंगा जो आप कहेंगे मुझसे, ये कह रहा है। तो वो दिन हमारे सामने भी आना चाहिए भैया, लेकिन हमारे साहब हमारे जो कह रही हैं ना, मदाम सॉल्जमैन का ही कही है, द बिविल्डरिंग एरे ऑफ गॉड्स फिलोसफीज एंड माइथोलॉजीज इन इंडिया पॉइंट्स टू दिस, कि सब कुछ को लो साथ में, तब लेकिन इस शक्ति का स्रोत क्या है, अद्वैत का तात्विक साक्षात्कार और यौगिक साक्षात्कार, सीधे आपके नर्वस सिस्टम पर जो पकड़े जो उसको, जिसको आप डिनाई कर ही नहीं सकते, वो करें। लेकिन हमारे पुरखों ने एक और दूसरी भी कॉमन सेंस की बात की, उसे लोग भूल जाते हैं कि धर्म भी उसी की रक्षा करता है जो धर्म की रक्षा कर सकता है, धर्मो रक्षति रक्षिता, 1000 साल का आपका इतिहास काफ़ी है ये दिखाने को कि आप नहीं समर्थ हुए, आपने घोर असामर्थ्य का नपुंसकता का परिचय दिया, आप रक्षा नहीं कर सके, तो भुगती है उस परिणाम को। तो अद्वैत का तात्विक यौगिक साक्षात्कार ही ये कर सकता है। और दूसरी बात जो कि मैंने पहले कही थी कि सिर्फ
आदमी को भगवान की जरूरत नहीं, भगवान भी आदमी पर उतने ही डिपेंडेंट हैं। ये सबसे इंसाइटफुल बात है, ये गुरुजीएफ भी कहता है इस बात को, श्री अरविंद उसकी भाषा में नहीं कहेंगे लेकिन उनका भी हुई। जितने भी बड़े लोग हैं, नारायण को भी नर की उतनी ही ज़रूरत है जितनी नर की नारायण को, ऐसा संबंध दोनों के बीच में आप जाइए, असली कविता आपको वहीं मिलेगी। तो इस आधुनिक युग ने बड़े महत्वपूर्ण अवसर जुटा रहे हैं, लेकिन आत्मविज्ञान और परमात्म विज्ञान की एक ब्रांड न्यू जो समझ चाहिए हमको, वो समझ हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती है। वो क्या हो सकती है, इसी प्रश्नाकुलता का सामना करना, यथावत सामना करना मेरे इस व्याख्यान की विषय वस्तु थी और प्रेरणा थी। अब जैसे मैं अचानक कृष्णमूर्ति याद आ रहे हैं मुझे, मैं वहीं से आपको इस व्याख्यान का समापन कर रहा हूँ। वो क्या कह रहा है, कह रहे हैं परंपरा से आपको हजारों उत्तेजनाएं मिली हैं, हजारों रिप्रेसिव टेंडेंसीज मिली हैं, दमन चेष्टाएं, उनका सामना करिए आप, कन्फ्रंट देम लिटरली टोटली, तभी आप उनसे पार पा सकते हैं। ये अंतहीन पुनरावृत्ति जो है, दोहराव, उन्हीं उन्हीं प्रतिक्रियाओं का, उन पर काबू पाने की उतनी ही मैकेनिकल आपके तरीके, ये सब निरर्थक है। समग्र चेतना और साक्षी चेतना, वही जीवन का असली परमार्थ है, वही उद्देश्य है, वही जीवन की संभावनाओं को चरितार्थ कर सकती है। मैं इसमें इतना ही जोड़ा जा सकता हूँ कि जीवन की संभावनाओं के ही नहीं बल्कि पावनता के पुनर्वास का भी और कोई रास्ता नहीं है, यही है। यही मैं इतने धीरज के साथ, आपने मेरी टूटी फूटी बातों को सुना, इसके लिए मैं आपका अत्यंत आभारी हूँ। और May I now invite the Venerable Dorji Dambulji to give his remarks. Respected Dr. Kapilaji and respected Professor Makarand R. Paramjabi ji, and then respected the speaker, Dr. Ramesh Chandra Shahji and Professor Chaman Gudaji, and my very dear friend Mr. Prem Chand Dorji ji, and all the and yes Professor Kapil Kapoor ji, who I met several years ago and then I lost track of him, now I found him again. It's a great joy for me. Okay, so the dignitaries here. It is a great joy to listen to the talk presented by renowned Professor Ramesh Chandraji. So let me begin from the way he ended. He ended with the, say, finally, to connect with a higher energy so that your fear will go away, the fear. So this is how the purpose, the one distinctive feature of the Asian culture, and particularly the Indian philosophy, Indian thoughts, is something to do with soteriological purpose. This is what demarcates the Asian, the philosophical thoughts from the Western thoughts or the Western modern science. Meanwhile, I like to simply pinpoint to two different points, points on the basis of which we can demarcate between the Asian culture, particularly the philosophy. India is such a rich place which gave birth to many philosophical traditions. And then in what way it differs from the modern science? This is an extremely important point. So what our speaker presented, Dr. Ramesh Chandraji, so these are all hovering around the Asian culture and, of course, presented from the Western scholars' point of view is amazing. So one point is that, for example,
With modern science, once you know E equals MC square, once you know this and how to derive this, nobody will go to do this derivative once again. They know this, and anybody tells you that what is equals to square, I know this, finish. Whereas the Asian culture, particularly the philosophy of the Indian, is that once you know this, you repeat it. You repeat it that you become really expert in this, not just intellectually, but experientially. This one extremely important feature, the distinctive feature between the Asian culture, particularly Indian philosophy, and the modern science, one. Then number two is the, say finally, that with all these practice, with all this philosophy, with all these thought processes, we are looking for a purpose, a greater purpose. Greater purpose for the peace of mind, freedom, as Dr. Shahji well presented, the freedom, looking for the total freedom. So whereas with the modern science, we have to admit, while it has its own limitations, but we have to admit that it's a very rigorous system. We have to admit that. So having said that, the soteriological purpose, that part is missing. So with this, I'd like to quickly bring to also to notice of what the lecturer, Professor Shah, said about saying, if we are not able to see the non-duality, Advaita, if you are not able to see this, then you are imprisoned in your own mind, imprisonment of your mind. Okay, so what does it mean by that? And then number two is how to get this freedom. So we have to connect. How? This next question. How? So thus far, so there are so many people following these traditions. And how many of us were able to connect? How many of us are able to see the non-duality, the Advaita? How many of us? And we have to see this, but how? This next question. And how many people are successful? So we may have 3, 4, 5, 6 people on our hands. Maharishi, this, Maharishi, that, so forth. But what about the general people? How can we get access to this? So for that matter, this is a crucial question. So for that matter, I'd like to just give you one example. So this is where I think it is so important to address how to connect and how the ordinary people can actually do something, can be a similitude, but do something to connect. Finally, that the purpose of freedom is achieved, that you are free from the imprisonment of your own mind. So to give you one very simple example, what the Dr. Shah presented as the non-duality, Advaita. So there, let us say that, say, okay, the moment I see this beautiful hall, it makes me very happy. The moment I see a very shambly the hall, it makes me low. Okay, so the object makes a tremendous difference. The object makes a tremendous difference. Number two, with this beautiful object, with this beautiful hall, but if I come with having fight with somebody, I'll be very unhappy. Although the object is so beautiful, but my subjective mind is not happy. So we have to deal with two things. One is the object, and what's the subject? That the object should be exotic, should be beautiful, clean, tidy, perfect, and so forth. So for that matter, for that, say, classically speaking, chronologically speaking, the philosophy came into being in India, in the West. The philosophy came into being to explore what is this reality out there, ontological reality. Number one, to explore that. Then later on, say 300 years ago, Newton and his colleagues came into being to explain the same ontological reality on the basis of physics. And then 100 years ago, with the advent of Albert Einstein, Niels Bohr, Schrodinger, Heisenberg, the paradigm shift came to being. Paradigm shift in physics came into being from classical physics to the modern physics, quantum physics, relativity theory, they came into being.
So now to explain what the ontological reality is, in order for the purpose of freeing the beings, there are two different disciplines coming to being. One is philosophy, and the other the science, particularly physics. And then for the mind to bring about the subjective clarity, subjective freedom, for that mind, chronologically speaking, psychology came into being within India, and then in the West, slowly, with the migration of the people from the one continent to the other, then many of the thoughts, the study of psychology from India traveled abroad. And then in the West, oftentimes the repackaging happens. And because of this, the psychology coming from the repackaged version from the West, we buy it with such a joy. And the original source, we ignore. This is our drawback, number two. And then recent as late as 100 years, neuroscience came into being to explain the workings of the subject. So for the subject, to explore what the subject is, psychology was developed, neuroscience was there, cognitive science is there, epistemology is there, and to know the object, physics is there, and then the philosophy is there. So with this, not a question, going back to the same point, how to free our mind with all this rich knowledge, how to free your mind? Okay, let me give you one example. Let's say that if one has a tremendous craving for a Swiss chocolate, or one has a tremendous craving for, say, cheesecake. The same cheesecake, you can see that as a cheesecake, and your mouth will water. And the same cheesecake, believe it or not, if you looked at through electron microscope, you see it's just a bunch of atoms. Which of the two perceptions is accurate? Both are correct. Now look, the non-duality, Advaita. If you look at it as a cheesecake, craving arises. The craving binds us. It does not free you. You're not freed. The moment you see that in the bunch of atoms, the craving dissolves. Right? In the form of the atoms, which is not in the form of a very delicious cheesecake. And in the form of delicious cheesecake, these two are very diverse. These are just opposite things. There's a duality there. The moment you see the same thing, the same object, through the electron microscope, you will see that, say, the duality dissolves. The duality dissolves within the same mind stream of the individual. The duality dissolves. This dissolution of the duality, it frees you from the entanglement of the craving for the cheesecake. If this is what we can apply in a day-to-day life, pertaining to, say, you are going through stress nowadays, because of, for example, even with the mobile, we said if you are separate from the mobile for one day, forget about one day, even for 5 to 10 minutes or half an hour, you see it's not like something is missing. As though you are cut off from the world. This is where you have lost the freedom. So this loss of freedom, how to overcome this, how to regain this freedom, is to just change the perception of the ontological reality. What we are seeing may not necessarily represent the final reality of the ontology. So for that matter, say the concept of non-duality, this will bring about the freedom, that frees you from the ensnarement of your own mind, which conceives the duality of things. Okay, so with this, we see that the whole concept of rehabilitating the sacred. So this, where did it go? How did we lose it? So this got incredibly rich concept, the philosophy to explain, which is very much in parallel with quantum physics, relativity theory,
speaking about how the object-wise, how we see, may not necessarily represent the reality. The reality is something all coming from your own mind. And even the mind, how to see the subjective mind, not the way in a very gross, say, easily to be agitated, rather like a very vast ocean. So these are all to be experienced on the basis of this rich knowledge of the Indian, the classical Indian tradition. Thank you so much. Thank you, Geshe, Dorji, Dambulji. Thank you so much. I think, friends, we are coming to the end of the evening. I just wanted to say that the two speakers seem to suggest that both a radical objectivity and a radical subjectivity will free us radically. Anyhow, but I would now request our chairman to honor the speaker. Please, with a shawl. And I'm happy to say that the endowed lectures of IIAS, we offer an honorarium of 30,000. And I'm not sure other institutions can match us. I hope they do. But sir, could I please ask you to come and honor our speaker with a shawl? And we would have liked to carry on our evening, but it's getting late. Premchandji, where is the shawl? Haanji, haanji, please. Shawl and topi, after all. I know, pata hai. Ji, thank you. He's reminding me that our vice chairman will deliver the vote of thanks, we know. Please. I now request our vice chairman to honor Geshe. Sir, aap yahin baithe. Aap yahin baithe. Geshe Dambulji. That suits you very much, Geshe ji. Yeah, it looks excellent. You can keep it on for 2 minutes at least. It looks really nice. Chota hai, acha. So, before we end today, before I invite the Vice Chairman Saab to give a vote of thanks formally, I want to remember Jyotsna Milanji, the late wife of Professor Ramesh Chandra Shah, who was herself a very gifted Hindi poet. In fact, the whole family is highly talented. Rajula ji, who's here, please stand up. She's a filmmaker, she's a writer. Shampa ji, who's not here, is a potter, among other things. She's an artist. So it's a wonderfully gifted family. As I said, I met them about 20 years ago in Bhopal. And you could see that the authentic life of both the mind and of the arts was in this family. So, whereas in the cities we see this nakal, jo aap keh rahe hain, jiski baat aapne kari thi. So it was a great gift for me to meet the Shahs. And today we remember Jyotsna ji. I'm sure she'll be very proud. I also now want to recognize our wonderful team from IIAS. Where is Premchand ji? Can you please stand and face the audience? So Premchand ji is the secretary, he's the acting secretary of the institute, but he's actually a librarian by profession. Aap aage aa jaiye, please. And he's one of the best librarians in India. So don't take my word for it. Please come to IIAS and check out our library. We have more than 150,000 volumes. Please come and visit us. I now want to invite all our other team members who've come from Shimla. Please, our SPRO, please join us here. Akhilesh Pathak ji, Ravi Anand ji, our publication officer. Ritika ji, please come here. Our academic officer, Ritika Sharma ji. And Tashi ji, aap aage aaiye. Manoj ji, aage aaiye, please.
Rajesh ji, our Hindi officer. Aapko bada anand hua hoga Hindi, itni achhi Hindi. Haan, jisme paribhashik shabd. Itne achhe paribhashik shabd. Nahi to itni klisht Hindi hoti hai, samajh mein nahi aata. Lekin, jaise Shalya ji ki baat hui aur Ramesh Chandra Shah ji ki baat hui, main inka bahut aabhari hoon kyunki unhone Hindi mein aise shabd diye hain jisse hum Hindi mein bhi darshan kar sakte hain achhi tarah se. Klish shabdon se nahi, lekin bahut hi marmik shabdon se jo hame dil se bhi chhute hain aise shabdon se. So this is our great IIAS team. Give them a hand. May I now invite our IIAS fellows, our current fellows to come up, please. Some of our fellows have come all the way from Shimla to join us. Please come here and come forward. Ajay ji, Nimmi ji, Sharmila ji, and Shutupa ji. And our former fellows, can you please come up here? Our former fellows, Sukrita, please. Former fellows. So our IIAS family is very rich. Arjun, come. Vijaya, our former fellows. We are honoring our former fellows. Any of our associates here? Our associates, please come. Former and present associates of IIAS. And of course, the authors you've seen. It's a great list, wonderful. Please, please join us here. And I also want to mention the finance committee member, Jagbir Singh ji, IAS sir, 1 minute. So, you see, we have a great IIAS family. I hope this family grows in numbers and strength. Please photo le lijiye. Thank you so much. Please take your seats. I just want to say one more thing. I'm very grateful to Kapila ji once more for sitting through this lecture. Thank you, ma'am. You're a source of inspiration to us. I'm very grateful to India International Center, to retired Vice Marshal Verma ji. They are our venue partners. IIC is a second home for many of us. Many of us are members of IIC. We are very grateful, ma'am, for this great privilege. The energy is always good in IIC. And thank you all for coming. Thank you for staying till the end. May I now invite our Vice Chairman, Professor Chamanlal Gupta himself, an eminent Hindi professor, as well as a translator of His Holiness's 2 or 3 books, to give a vote of thanks. And I hope he'll do it in beautiful Hindi. Pratyek karyakram ke samapan se poor parampara hai ki hum apne sammani atithiyon ka dhanyavad karte hain. Lekin aaj ke is karyakram mein aadarniya Ramesh Chandra Shah ji ko sunna ऐसा ही था जैसे कि विचार और भाव की पवित्र गंगा में हम स्नान कर रहे हों. उनके व्याख्यान का सार देना वैसा ही कार्य होगा जैसे कोई बाल सूर्य की रश्मियों में नहाई हुई धूप पर चमकती ओस की बूंदों को इकट्ठा करके ले आए और कहे कि देखिए धूप का सौंदर्य यह है. उसका सौंदर्य ये है, ये संभव नहीं है. उन्होंने जो कहा हम सब ने उसे जिस रूप में ग्रहण किया मैं देख रहा था, एक भी व्यक्ति नहीं हिला पूरे कार्यक्रम के दौरान. और शाहजी के साथ मेरा ये तीसरा अवसर है जबकि मैंने उन्हें भोपाल में सुना था. पिछले सप्ताह महीने हम लखनऊ में इकट्ठे थे. भारत का उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सबसे बड़ा पुरस्कार भारत भारती सम्मान रमेश चंद्र शाह जी को वहाँ दिया गया. ये उनके कृतित्व के प्रति एक छोटा सा संकेत मात्र है. रमेश चंद्र शाह जी को पढ़कर हम बड़े हुए हैं. छायावाद के ऊपर जितना मौलिक चिंतन इन्होंने किया उसको भी मैंने पढ़ा है, उनकी अन्य रचनाओं को पढ़ा. इसलिए आज के इस कार्यक्रम में उनका आना और
जिस तरह से उन्होंने अपनी बात रखी उसे सुनकर हम सब कृतार्थ हैं. मैं आप सब की ओर से, अपनी ओर से, उच्च अध्ययन संस्थान की ओर से आपका हृदय से धन्यवाद करता हूं. आज के कार्यक्रम के अध्यक्ष गेशी दोर्जे दुमदुल जी लामा हैं, संत हैं, साधु हैं, साथ ही विद्वान हैं. आपने सुना उनको. मुझे भी 8-9 वर्ष परम पूज्य दलाई लामा जी के साथ रहने का अवसर मिला. धर्मशाला में मैं पोस्टेड था और उनसे बहुत बार इंटरेक्शन का अवसर मिला. और तिब्बतन मॉन्क्स की जो एक परंपरा है उसको जानने समझने का भी मुझे अवसर मिला. परम पूज्य की किताब ट्रांसलेट करते समय जो दो बातें मुझे समझ में आई वो आज इनके जीवन में भी दिखाई पड़ी. एथिक्स फॉर द न्यू मिलेनियम ट्रांसलेट कर रहा था, उन्होंने जीवन में सुखी रहने का फार्मूला एक लाइन में बता दिया, गेट रिड ऑफ ऑल योर नेगेटिविटी एंड यू विल बी हैप्पी. दलाई लामा जी जैसा व्यक्ति नेगेटिविटी से पूरी तरह से मुक्त है. चीन ने कितनी गालियां दी, कितना कुछ कहा उनके बारे में, उनकी पूरी रचनाओं में एक लाइन नहीं है चाइना के खिलाफ. और भी बहुत सी बातें मैं कह सकता हूं, लेकिन इस अवसर पर मैं इतना ही कहूंगा, दलाई लामा जी के ही शिष्य परंपरा में गेशे दोर्जी दम्बुल जी हमारे सामने आ जाए और उन्होंने अपनी बात रखी, साथ ही टिप्पणी की कि किस प्रकार से रमेश चंद्र शाह जी ने भारतीय परंपरा को आगे बढ़ाने की बात की है, चिंतन परंपरा को. मैं उच्च अध्ययन संस्थान की ओर से आपका भी हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ. मेरा काम बहुत हल्का कर दिया प्रेमचंद जी ने, उन्होंने लगभग सभी का धन्यवाद कर दिया है. लेकिन प्रोफेसर कपिल कपूर हमारे संस्थान के अध्यक्ष ही नहीं हैं, मार्गदर्शक, और ऐसे मार्गदर्शक हैं मैं समझता हूँ कि भारतीय ज्ञान परंपरा का जितना ज्ञान, और ज्ञान ही नहीं जितना कमिटमेंट है, उसके चलते संस्थान सही दिशा में जाएगा, इसमें मुझे बिल्कुल संदेह नहीं है. और उसका एक उदाहरण आपने आज के व्याख्यान से देखा होगा कि किस प्रकार से भारतीय संस्थान होना चाहिए उच्चतर अध्ययन का, और उसमें किस तरह की एक्टिविटीज होनी चाहिए, उसका एक छोटा सा एग्जांपल आज का ये व्याख्यान था. मैं उनके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूँ. सबसे अधिक आपकी पेशेंस को, आपने जिस तरह से इतना समय दिया और शांतिपूर्वक सारी बातें सुनी, गुनी, समझें, और मुझे लगता है कहीं ना कहीं आचरण में भी कुछ चीज़ें उतरेंगी, इसी आशा के साथ आप सबका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने कार्यक्रम को सफल बनाने में आपने बहुत बड़ा योगदान दिया. एक और कपूर साहब हैं तो दूसरी ओर उतने ही बड़े विचारक, विद्वान हमारे निदेशक महोदय हैं. मैं तो बीच में सैंडविच हूँ. इन दोनों को अंग्रेजी भी आती है, हिंदी भी आती है, संस्कृत भी आती है, तो इसलिए जब दो बड़े विद्वान मिलते हैं तो आप समझ सकते हैं वहाँ क्या होता है. तो लेकिन मैं ये मानता हूँ विचारों का जो मंथन चलेगा उसमें संस्थान बहुत आगे जाएगा. इन दोनों का योगदान निश्चित रूप से आने वाले समय में संस्थान याद करेगा. मैं उनके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूँ. धन्यवाद. Thank you so much, Mr. Shakti Sinha, for coming. I hoped you'd have stayed for dinner, but he's my senior from across the road and the director of Nehru Memorial Library and Museum. Please take a bow. Mr. Shakti Sinha. Friends, we come to the end of this evening. I just wanted to announce that the lecture has been published. Those who want a copy can please contact Rajesh Ji. He's standing here, and you can secure a copy from him. I'm also happy to announce that our next
major lecture, which is the RK Memorial Lecture, will be held in Delhi on the 27th of December. Please mark your calendars. It's a couple of days after Christmas. And the speakers, Dr. Bibek Dev Roy. And we are trying to persuade him to speak on what I think is a very fascinating topic, the dharma of translation, Sanskrit classics in contemporary times. Dr. Bibek Dev Roy, who is in the Niti Aayog, great scholar and economist, the Radhakrishnan Memorial Lecture, 27th of December. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you once again for your support. Thank you so much. Thank you.